अरे उसको कैमरा खोल दो ना। ठीक है ओके चलो। हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू हिस्ट्री ऑप्शनल फाउंडेशन बैच 2024। आई एम निखिल एंड दिस इज विशाल सर, कैमरा मैन जी, है ना। हाय सो एवरीवन, फ्रॉम टुडे वी विल स्टार्ट अवर हिस्ट्री ऑप्शनल जर्नी। लेट मी ब्रीफली टेल यू द बेसिक्स अबाउट व्हाट यू शुड एक्सपेक्ट फ्रॉम अस ओवर कमिंग वीक्स एंड मंथ्स, एंड देन आई विल हैंड इट ओवर टू विशाल सर। सी, दिस कोर्स इज गोइंग टू बी ऑफ 6 months इन ड्यूरेशन। ऑफ दो 6 months विल डिवोट 1.5 month ईच फॉर एवरी सेक्शन, बिकॉज देर टोटल 4 sections: एंशियंट इंडिया, मेडिवल इंडिया, मॉडर्न इंडिया इंक्लूडिंग पोस्ट इंडिपेंडेंस एंड वर्ल्ड हिस्ट्री। सो एंशियंट एंड मेडिवल कलेक्टिवली मेक Paper 1, modern and world makes paper 2. So I will be teaching you paper 2, that is modern and world history. Vishal sir will be teaching you paper 1, ancient and medieval India. This course will ensure that you undergo rigorous training from the very basics of NCERT level to UPSC level. There will be sufficient focus on conceptual clarity as well as immense amount of answer writing practice, and we'll cover almost every requisite, required, important previous year question for you. And apart from that, we'll have a lot of tests also. Coming to history as a subject, you should understand one thing, ki usme galatfehmiyan bahut sari hai, lot of misconceptions about history as optional and history as subject as well. But you should understand one thing, that what is required by UPSC, because we are here to clear the exam and we have to clearly understand the exam requirement, and that is our purpose today. So today, over the next more than 1 hour, Vishal sir will give you a kind of orientation in which UPSC's expectation of history, how should you look at history as a subject and history optional as a paper for the exam clearing. वो आपको एकदम डिटेल में आज बताएंगे, एंड एट द एंड ऑफ इट ही विल ऑल्सो गिव यू आइडिया ऑफ सम एंशियंट इंडिया सिलेबस, बिकॉज इट इज एंशियंट इंडिया फ्रॉम वेयर वी आर बिगिनिंग अवर सिलेबस। विशाल सर, थैंक यू सर, थैंक यू। All right, welcome guys, and to all our friends online, I hope you are all doing well. तो जैसे अभी निखिल सर ने बताया, this is simply an orientation session. We are not going to deal with any specific part of the syllabus right now. I just want to give you an idea of the expectations that you might have as a candidate and that the UPSC has of a successful candidate. ठीक है, तो first things first, I want to get your ideas on your understanding of history. So aap bataiye in your terms ki history kya hai, koi bhi bata sakta hai? Yeah, go ahead. Study of the past. Dekho, main ye subject kafi samay se padha raha hu, to I know ki yahi response aata hai usually. So abhi jo agla exercise hone wala hai, aapne bataya history is a study of the past. अब ये बताओ कि इस past को हम qualify कैसे करेंगे? Is it the entirety of the past? Significant events of the past. सब कुछ तो cover नहीं करने वाले हैं हम, या आइए आइए बैठे प्लीज, सब कुछ नहीं cover करने वाले हैं. As you correctly said, significant events of the past. Is the definition complete? Is history simply a study of the significant events of the past, या उससे और भी कुछ ज्यादा है? और भी कुछ ज्यादा होना चाहिए, क्या होना चाहिए? What do you think is missing? Kings, dynasties, wars, important events. केवल इनका अगर आप हिस्ट्री पढ़ लेते हो इन कंपार्टमेंट्स, डू यू गेट अ कंप्लीट सेंस ऑफ द सब्जेक्ट? नहीं मिलता है. क्यों क्यों नहीं सेंस मिलता है? नॉट, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट एस्पेक्ट. कॉमन मासेस का तो ठीक है, दैट इज वन थिंग. हिस्ट्री राइटिंग एटलीस्ट
जो पुराना हिस्ट्री राइटिंग था दैट हैज बीन लैकिंग इन दैट एस्पेक्ट दैट हिस्ट्री हैज नॉट बीन रिटन फ्रॉम देयर पर्सपेक्टिव बट यूट्यूब खोलना है अच्छा गिव मी वन सेकंड गाइस राइट हाय हाय गुड इवनिंग चलिए शैल वी कंटिन्यू हाँ सो एज आई वॉज सेइंग दैट समथिंग इज मिसिंग ओवर हियर क्या मिस हो रहा है इस हिस्ट्री सिंपली अ स्टडी ऑफ इम्पॉर्टेंट इवेंट्स एंड डेवलपमेंट्स इन नीट लिटिल कंपार्टमेंट्स और इज इट अ फ्लोइंग नैरेटिव नैरेटिव है राइट और वो नैरेटिव का जो एक सेंस है वो क्रिएट करने के लिए क्या इंपॉर्टेंट होता है अ सेंस ऑफ टाइम देयरफॉर जो इंटरकनेक्टेडनेस है बिटवीन डिफरेंट स्टेजेस ऑफ द पास्ट उसके लिए एक टाइम बेस्ड स्टडी इंपॉर्टेंट है राइट सो इट इज अ स्टडी ऑफ द सिग्निफिकेंट इवेंट्स ऑफ द पास्ट अरेंज्ड क्रोनोलॉजिकली ठीक है अब नाउ दिस डेफिनेशन इज अ लिटिल मोर कंप्लीट बट अभी भी ये अच्छा फंक्शनल डेफिनेशन नहीं है फ्रॉम आवर पर्सपेक्टिव ठीक है फॉर एनी लेमैन दिस वुड सफाइस बट एज स्टूडेंट्स ऑफ हिस्ट्री ऑप्शनल यू हैव टू गो अ लिटिल बियॉन्ड दिस एज वेल और क्या इसमें मसाला ऐड करने की जरूरत है व्हाट डू यू थिंक क्या मिसिंग है देखो आपने बोल दिया कि सिग्निफिकेंट इवेंट्स ऑफ द पास्ट का एक क्रोनोलॉजिकल स्टडी है राइट बट इफ यू वर टू टेक इंपॉर्टेंट स्टेजेस ऑफ हिस्ट्री तो उनको आप कैरेक्टराइज कैसे करोगे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स उसके डायमेंशन क्या क्या होंगे क्या स्टडी करोगे फॉर एग्जाम्पल आर्यन सिविलाइजेशन को स्टडी कर रहे हो या फिर हरप्पन सिविलाइजेशन को स्टडी कर रहे हो मॉरियंस को स्टडी कर रहे हो क्या स्टडी करते हो उसमें उनका सोसाइटी पॉलिटी इकोनॉमी कल्चर रिलीजन फिलॉसफी एक्सेट्रा ये सब स्टडी करते हो ठीक है सिमिलरली अ लेटर स्टेज इन हिस्ट्री उसके भी जो पैटर्न होगा पैटर्न ऑफ स्टडी इज गोइंग टू बी द सेम सपोज दिस इज द प्रेजेंट यहां पे भी सेम होगा राइट नाउ विल इट सफाइस If you simply learn about the features of each and every stage in history, क्या ये sufficient होगा नहीं It is also important to learn how each of these stages came to be. ठीक है तो interlinkages आपको निकालने पड़ेंगे between previous stages and the later stages. Right? So history can also be redefined as a study of historical change. Change in what? Change in different historical systems. Whether it be the social setup, whether it be the political system, the economic structure or cultural practices. ठीक है? ये सारे अलग-अलग systems हैं. अब now all of these systems are human systems. ओपन और क्लोज सिस्टम्स के बीच में डिफरेंस समझ में आता है ओपन सिस्टम कैसे होते हैं जहां पे इनपुट वेरिएबल्स कहीं बाहर से भी आ जाते हैं दे आर नॉट कंपार्टमेंटलाइज्ड फ्रॉम द नेचुरल वर्ल्ड क्लोज सिस्टम्स कैसे होते हैं जहां पे ना कुछ बाहर से आता है ना कुछ अंदर से बाहर जाता है राइट ये सिस्टम्स किस तरह के होंगे व्हाट डू यू थिंक ऑल ह्यूमन सिस्टम्स नेसेसरली ओपन सिस्टम्स होते हैं राइट एंड इनमें जो चेंज के लिए इनपुट रिस्पॉन्सिबल है वो कहां से आ रहा है सम एक्सटर्नल वेरिएबल ईदर फ्रॉम द पास्ट और अ न्यू वेरिएबल विच हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड ठीक है तो इन सिस्टम्स को स्टडी करने के लिए द स्टडी ऑफ हिस्ट्री ऑल्सो हैज टू बी सिस्टमैटिक तो कुछ और रिडिफाइन करें
history is a systematic study of the significant events of the past arranged chronologically. ठीक है, थोड़ा और इजाफा हुआ हमारी डेफिनेशन ऑफ हिस्ट्री में, थोड़ा और वृद्धि हुई उसमें. बट इज दिस डेफिनेशन कंप्लीट येट? रूबिक्स क्यूब देखा है सबने, कितने साइड्स होते हैं कि क्यूब में? 6 साइड्स होते हैं. रूबिक्स क्यूब अगर सॉल्वड है तो ये मान लीजिए रेड है, ये ब्लू है, ये ग्रीन है, दूसरा साइड व्हाइट होगा, कोई येलो होगा, कोई ऑरेंज होगा, एटसेट्रा, राइट. नाउ व्हाट इफ मैं आपको एक रूबिक्स क्यूब दिखाता हूं केवल एक एंगल से, केवल इस एंगल से, राइट. तो आपको क्या लगेगा? दैट द एंटायर क्यूब इज रेड इन कलर, राइट, और कोई कलर है ही नहीं. बट इज दिस द कंप्लीट ट्रूथ? नो, इट इज नॉट द कंप्लीट ट्रूथ, राइट. हिस्ट्री राइटिंग का भी सेम इफेक्ट होता है स्टडी ऑफ हिस्ट्री के ऊपर. कैसे? द सेम इवेंट और डेवलपमेंट कैन बी परसीव्ड डिफरेंटली फ्रॉम डिफरेंट एंगल्स. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अभी आजकल एक गांव है छोटा सा इन केरला, पटायम, दैट इज इन न्यूज. कॉन्टेक्स्ट आप लोगों ने सुना है क्या है? The ancient port of Muziris or Mochiri, it is expected that that may be the site, right? कई सालों से वहां पे excavation चल रहा है, 10-12 साल से. Now different sets of archaeologists and historians are involved in the excavation and study of the material generated from that site. One group of historians and archaeologists, वो ऐसा बोल रहे हैं that Muziris was unique in the ancient world, क्योंकि वहां के आर्किटेक्चरल रिमेन्स, आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स में कोई भी ऐसा मटेरियल नहीं मिला है विच गिव्स प्रूफ ऑफ अ डोमिनेंट रिलीजन और ऑफ वॉर और द इन्फ्लुएंस ऑफ वॉर ऑन द सोसाइटी ऑफ दैट पीरियड. ठीक है, बट एक दूसरा सेट ऑफ हिस्टोरियंस हैं, वो क्या बोल रहे हैं? दैट एबसेंस ऑफ प्रूफ इज नॉट प्रूफ ऑफ एबसेंस. क्या मतलब हुआ? That अगर मान लो कोई आपको मूर्ति या मंदिर नहीं मिला है, तो does that mean people of that period were irreligious? हमको पता नहीं है, we do not know for sure. So even the same kind of architectural and archaeological evidence can be interpreted by different historians in different ways. ठीक है, so one thing you must never forget is that history is the result of history writing. ठीक है, तो अब अगर हम दोबारा से हिस्ट्री को रिडिफाइन करने की कोशिश करें तो क्या करेंगे? पहला लाइन, इनफैक्ट यू शुड राइट दिस डाउन सो दैट यू रिमेंबर इट फॉर द फ्यूचर. ठीक है, हिस्ट्री इज द रिजल्ट ऑफ हिस्ट्री राइटिंग इन एज मच एज it is a systematic study of the significant events of the past arranged chronologically. ठीक है, history is the result of history writing in as much as it is a systematic study of the significant events of the past arranged chronologically. Right? So, देखो, एक basic functional definition you have right now, and you should always keep this at the back of your mind. This particular definition should act like a compass, guiding you जहां पे भी आपको doubt हो on what is important to remember, what is not important to remember. ठीक है, अब कई लोगों का एक misconception है that history अगर पढ़ रहे हो तो dates, names, places, ये सब पे सबसे ज्यादा focus होना चाहिए. ये definition अगर पढ़ते हो तो आपको लगता है कि इस पे सबसे ज्यादा focus होना चाहिए? नहीं होना चाहिए. focus ज्यादा किस पे होना चाहिए?
to understand the specific features of different stages in history and to understand how we got there and uska result kya hua. Theek hai? So the backward as well as forward linkages and the processes that were responsible for historical change, that is more important to underline. Is this clear? अब एक चीज हमको और समझ में आई, दैट हिस्ट्री इज ऑल्सो द स्टडी ऑफ चेंज, राइट? एंड ये जो चेंज है, जैसे हमने देखा सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और कल्चरल सिस्टम्स को कंटिन्यूअसली इफेक्ट करता रहता है, राइट? डज दिस चेंज एवर स्टॉप? नो. सो डज द फ्लो ऑफ हिस्ट्री, डज द क्रिएशन ऑफ हिस्ट्री एवर रियली स्टॉप? नो. आज जो इवेंट्स हो रहे हैं, दे आर गोइंग टू डिफाइन द हिस्ट्री ऑफ टुमारो. What had happened earlier define the history of today. ठीक है, एक छोटा सा example लेते हैं. In North India, most of the people, उनकी mother tongue क्या है? हिंदी, right? हिंदी यहाँ के लोगों की mother tongue क्यों है? कैसे बनी? Can you link it to some social, political, economic or cultural events of the past? फॉर एग्जाम्पल, जब ये देखो कि इंडिया में इस्लामिक इन्वेजन स्टार्ट हुए, तो ये जो इस्लामिक रूलर्स थे, व्हाट वर देयर प्रिफर्ड लैंग्वेजेस? कहाँ से आए थे ये लोग? ईरान से, सेंट्रल एशिया से, तुर्कमेनिस्तान से. कौन सी लैंग्वेजेस बोलते थे? अरबी, फारसी, टर्किश, ये सारी चीजें बोलते थे, राइट? तो दे ब्रॉट दीज लैंग्वेजेस टू द नॉर्दर्न पोर्शन ऑफ द इंडियन सब कॉन्टिनेंट, राइट? नाउ इंडियंस अडॉप्टेड सम ऑफ द वोकैबुलरी ऑफ दीज लैंग्वेजेस एंड दे बिकेम असिमिलेटेड विद द लोकल डायलेक्ट्स. रिजल्टिंग इन द क्रिएशन ऑफ अ कंप्लीटली न्यू लैंग्वेज नोन वेरियसली एज हिंदवी और हिंदुस्तानी और उर्दू और रेखता एक्सेट्रा. ठीक है, लैंग्वेज सेम है, उसके नाम अलग अलग हैं. ठीक, देन अब ये तो लैंग्वेज जो था, ये कॉन्सेंट्रेटेड होना चाहिए इन दिल्ली एंड द सराउंडिंग एरियाज, प्रोबेबली लाहौर, मुल्तान, दिल्ली वगैरह रीजन में कॉन्सेंट्रेटेड होना चाहिए. What explains the expansion and spread of this language to a large part of North India? कि पंजाब से लेकर के बंगाल तक और कश्मीर से लेकर के मध्य प्रदेश तक ये बोला जा रहा है. What explains it? It's a diffusion. ठीक है, तो फिर इसका diffusion हुआ. And how did that diffusion take place? कैसे हुआ? Further Islamic invasions into the other parts of North India and also because of some other processes, right? Islamic invasions India mein kab hone shuru huye? They started in the 10th century, Islamic conquest early 13th century, 14th, 15th century mein expansion hua. At the same time, were any social and cultural movements going on in India? Kya chal raha tha? भक्ति और सूफी मूवमेंट्स. और भक्ति और सूफी मूवमेंट्स एसेंशियली किस तरह के रिलीजियस मूवमेंट्स थे? डिवोशनल मूवमेंट्स थे, राइट? इनफैक्ट भक्ति का मतलब ही डिवोशन होता है. एंड हाउ डिड द भक्ति सेंट्स, the Sufi saints and their followers, how did they express their devotionalism?
मोस्ट पॉपुलर फॉर्म क्या था? सॉन्ग्स, भजन बना देना, कव्वाली बना देना, राइट? एंड देयर टारगेट ऑडियंस कौन था? द कॉमन मासेस, राइट? तो उन लोगों की भाषा में इन्होंने अपने गाने, भजन वगैरह बनाने शुरू किए. एंड दिस ऑल रिजल्टेड इन रीजनलाइजेशन ऑफ दिस हिंदी. ठीक है, एंड दैट इज वाई वॉट डू यू सी, गुजरात में बोली जाने वाली हिंदी क्या बिहार में बोली जाने वाली हिंदी से बिल्कुल सेम है? मिलती जुलती है लेकिन अलग है. ठीक है, सो दिस डिफ्यूजन एज वेल एज रीजनलाइजेशन टुक प्लेस. भाषाएं अलग अलग हैं लेकिन, सॉरी, बोलियां अलग अलग हैं लेकिन भाषा एक ही है. लैंग्वेज इज द सेम, डायलेक्ट्स आर डिफरेंट. ठीक है, सो दिस इज वन वे टू एक्सप्लेन दिस प्रोसेस ऑफ हिस्टोरिकल चेंज. अब ये ट्रिगर कहां से हुआ था? इस्लामिक इन्वेजन्स. व्हेन डिड दिस टेक प्लेस? 10th सेंचुरी शुरुआत में, फिर उसके बाद 12th एंड 13th सेंचुरी द दिल्ली सल्तनत वॉज एस्टैब्लिश्ड. ठीक है, द प्रोलिफरेशन एंड डिफ्यूजन ऑफ हिस्ट्री, व्हेन डिड इट गो ऑन अंटिल? इट इज गोइंग ऑन इवन नाउ. ठीक है, सो इट इज एन एंडलेस प्रोसेस. The point I'm trying to make is a question. Is the pace of all historical changes the same? नहीं, कुछ changes जल्दी हो जाते हैं, कुछ changes को effect लेने में time लगता है. Some changes manifest immediately, some manifest over a long period of time. ठीक है, and because one change becomes the trigger for another change, the second change is going to become the trigger for yet another change. ठीक है, for example, after independence, importance of history क्या था North India के लोगों के लिए? They wanted it to become the national language of India. Were the people of South India ready to accept this? No. This resulted in the further creation of history. आपके और chapters add हो गए, such as states reorganization, linguistic issues, etc. Right? So हिस्ट्री का क्रिएशन इज अ चेंज, इज एन एंडलेस प्रोसेस. ये हमेशा टर्न ओवर होता रहता है, चलता जाता है. ठीक है, एंड दिस इज वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू नोट. हिस्ट्री का क्रिएशन इज अ चेंजलेस प्रोसेस फॉर अनदर रीजन. क्या है ये? हिस्ट्री को लिखने के लिए बहुत बड़ी लड़ाई चलती रहती है हमेशा, पूरे टाइम. नहीं, हमारा वर्जन सही है, दूसरा बोलता है नहीं हमारा वाला वर्जन सही है. ठीक है, दैट इज अनदर रीजन व्हाई हिस्ट्री टेंड्स टू रीराइट इटसेल्फ ओवर एंड ओवर अगेन एंड न्यू नैरेटिव्स कीप ऑन इमर्जिंग. क्यों? हिस्ट्री राइटिंग के ऊपर इतनी लड़ाई क्यों होती है? व्हाई इज इट सो इंटेंसली फॉट ओवर? क्योंकि अभी आपने देखा दैट टू अंडरस्टैंड वेयर यू आर नाउ किसकी हेल्प लेनी पड़ती है? वेयर यू वर अर्लियर, राइट? एंड वेयर यू आर नाउ इज गोइंग टू डिटरमिन वेयर यू आर गोइंग टू गो नेक्स्ट. ठीक है, तो इट इज इंटेंसली फॉट ओवर विद नैरेटिव्स and counter narratives appearing endlessly. ठीक है, आजकल आप लोगों ने एक फ्रेज सुना होगा that ये नया हिंदुस्तान है, it is a new India, right? When you hear this phrase, क्या emotion जगता है अब आपके मन में? ये पुराने हिंदुस्तान जैसा नहीं है, अब अगर कोई यहाँ पे कुछ करने की कोशिश करेगा तो घर में घुस के मारेंगे, राइट? दैट काइंड ऑफ आइडिया इमर्जेस. आता है कि नहीं आता है? बोलने का मतलब भी वही है, राइट? अब पिछले साल
when the PM was speaking from the ramparts of the Red Fort, आप लोगों को याद होगा कि उन्होंने पंच प्रण दिए थे, five pledges for India in the future, ठीक है? What was the essence of these pledges? 2047 तक इंडिया को डेवलप्ड नेशंस की लिस्ट में शामिल होना है और उसको अचीव करने के लिए ऑल इंडियंस मस्ट फॉलो मस्ट अपहोल्ड दीज फाइव प्लेजेस, ठीक है? व्हाट डू यू थिंक वुड बी द नेचर ऑफ दीज प्लेजेस? वुड दे बी फॉरवर्ड लुकिंग और वुड दे बी बैकवर्ड लुकिंग? फॉरवर्ड लुकिंग होंगे बिकॉज सिंस इंडिया हैज टू डेवलप इट हैज टू प्रोग्रेस इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन. बट टू आउट ऑफ द फाइव प्लेजेस ये पास्ट से रिलेटेड थे. सेकेंड वाला था टू डीकॉलोनाइज द माइंड, टू ओवरथ्रो ऑल द आइडियाज ऑफ सर्विट्यूड, एंड तीसरा वाला था टू टेक प्राइड इन आवर पास्ट कल्चर, इन द इंडियन कल्चर, ठीक है? अब ऐसा करने की जरूरत पड़ी क्यों? क्यों पड़ी ऐसी जरूरत? दैट वी हैव टू फर्स्ट ऑफ ऑल decolonize the mind and inculcate a sense of pride in our culture. क्यों ऐसी जरूरत पड़ी? इसका मतलब कि अभी तक जो हमारी अंडरस्टैंडिंग ऑफ द पास्ट है दैट इज फ्लॉड, उसमें कहीं ना कहीं पे कुछ ना कुछ वायरस घुसा हुआ है, सॉफ्टवेयर को अपडेट करने की जरूरत है, राइट? एलिगेशन क्या लगाते हैं? जो लोग ऐसा बोलते हैं दैट वी नीड टू री इंटरप्रेट आर पास्ट, वो इल्जाम क्या लगाते हैं इंडिया मॉडर्न इंडिया के हिस्ट्री राइटर्स के ऊपर? दैट दे हैव क्रिएटेड अ हिस्टोरिकल नैरेटिव दैट मेक्स इंडियंस हेट देयर ओन पास्ट एंड दस हेट देयर ओन आइडेंटिटी, ठीक है? मैं आप ही लोगों से पूछता हूं कि हिंदुस्तान की हिस्ट्री में दो या तीन सबसे इंपॉर्टेंट लड़ाइयों का नाम बताइए. पानीपत, कौन सा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये तो तीन यही हो गए. हाँ, बक्सर और लासी, राइट? अब यहां पे एक चीज तो क्लियर है, विनर हमेशा कौन है, हिंदुस्तानी या कोई बाहरी? बाहरी. अ फॉरेनर इज ऑलवेज द विनर. इंडियंस को हमेशा कैसा दिखाया गया है इसमें? लल्लू, यूजलेस, अ कंट्री ऑफ सीयर्स एंड स्नेक चार्मर्स. इंडिया इनफैक्ट हैज बीन डिफाइंड बाय द कॉलोनियल हिस्टोरियंस एज अ चेंजलेस सोसाइटी, जहां पे कुछ नई प्रोग्रेस ही नहीं होती है. नो न्यू लिटरेचर इज क्रिएटेड, सोसाइटी में कोई चर्निंग नहीं होती है, कोई नया लिटरेचर नहीं बनाया जाता है, कोई साइंटिफिक प्रोग्रेस नहीं होती है. ऐसी सोसाइटी विल इट सस्टेन बहुत समय तक? नहीं. इट इज इनहेरेंटली वीक, इट इज वल्नरेबल टू द स्लाइटेस्ट ऑफ एक्सटर्नल शॉक्स, ठीक है? एंड देयरफॉर जो कॉलोनियल हिस्टोरियंस हैं इन्होंने क्या बोला है, दैट इंडिया की हिस्ट्री में कभी भी पॉजिटिव चेंज अगर कोई लाया है तो कौन लाया है, खुद इंडिया के लोग या फिर फॉरेनर्स? फॉरेनर्स. एंड व्हाट हैव दीज फॉरेनर्स ऑलवेज कम एज? एज मर्चेंट्स, ट्रेडर्स और इन्वेडर्स. इन्वेडर्स की तरह आए हैं हमेशा, ठीक है? चाहे वो एंशियंट पीरियड की बात कर लीजिए, आर्यंस हों, दे ब्रॉट अ गोल्डन एज, चाहे फॉरेन रूलिंग ग्रुप्स इन द पोस्ट मॉडर्न पीरियड, इंडो ग्रीक्स, कुशांस एटसेट्रा, राइट? और बी इट द दिल्ली सुल्तान्स, और इट मे बी द मुगल्स. तो इंडिया के जितने भी ग्लोरियस फेजेस आए हैं, जितने भी गोल्डन एजेस आए हैं, दैट इज द रिजल्ट ऑफ फॉरेन इन्वेडर्स, राइट? एंड दस द ब्रिटिश एस्टैब्लिशिंग देयर रूल इन इंडिया अकॉर्डिंग टू दिस नैरेटिव हिंदुस्तान के लोगों के लिए नुकसानदेह होगा या फिर बेनिफिशियल होना चाहिए?
इस नैरेटिव के बेसिस पर कि जब भी फॉरेन इन्वेजन्स इंडिया में हुए हैं हिंदुस्तान के लोगों का उद्धार हुआ है, बेनिफिट हुआ है। तो अगर आप ब्रिटिश इन्वेड कर रहे हैं तो ये भी इन द पैटर्न ऑफ इंडियन हिस्ट्री इज बेनिफिशियल फॉर द पीपल ऑफ इंडिया, ठीक है। तो कलोनियल हिस्टोरियंस ने इंडिया की हिस्ट्री इस पर्सपेक्टिव से लिखी, कैसे, कि इंडियन रूल को, ब्रिटिश रूल इन इंडिया को लेजिटिमाइज करें टू शैटर द कॉन्फिडेंस दैट इंडियंस हैव इन देयर ओन अबिलिटीज। आप लोग अभी आगे जाकर के मॉडर्न हिस्ट्री कवर करोगे, नेशनल मूवमेंट उसमें कवर करोगे, शुरू से नेशनलिस्ट का डिमांड क्या था, सेल्फ गवर्नेंस का, रिस्पॉन्सिबल गवर्नेंस का, इंट्रोडक्शन ऑफ इंडियंस इन लेजिस्लेचर एंड एडमिनिस्ट्रेशन। और अंग्रेज क्या एक्सक्यूज दे करके उसको बार बार मना कर देते थे, इंडियंस आर अनफिट टू रूल, ठीक है। अब क्यों अनफिट टू रूल है, हिस्ट्री में देख लो, राइट, कि बार बार जब भी आपके पास सत्ता रही है तब तक मामला बिगड़ा ही है, अच्छा नहीं हुआ है। यू नीड अ फर्म हैंड टू बी गाइडेड। व्हाइट मैन्स बर्डन का एक मिथ जो है दैट वॉज ऑल्सो इन्वेंटेड बाई दीज पीपल। क्लियर है इतना जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। अब कलोनियल हिस्टोरियंस तो अपनी हिस्ट्री लिख के चले गए, उनके मेजर कॉन्ट्रीब्यूशंस ये थे दैट दे वर द वंस हु प्रिपेयर्ड द स्टेज फॉर द सिस्टमैटिक स्टडी ऑफ हिस्ट्री इन इंडिया, ठीक है। कई सारे उन्होंने ट्रांसलेशंस किए, कई सारे किताबों को उन्होंने, कई सारे इंस्क्रिप्शंस को उन्होंने डिसाइफर किया, राइट। सो दे मेड सम पॉजिटिव कॉन्ट्रीब्यूशंस, बट इस तरह के कुछ नेगेटिव एट्रीब्यूट भी थे। क्या, फर्स्ट ऑफ ऑल दे वर राइटिंग अ मोटिवेटेड काइंड ऑफ हिस्ट्री, एंड सेकेंडली दे डिड नॉट अंडरस्टैंड इंडियाज कॉम्प्लेक्सिटी इन इट्स होल। दैट इज वाई द हिस्ट्री दैट दे रोट अबाउट इंडिया दैट वॉज वन डायमेंशनल, इट लैक्ड होलसमनेस, ठीक। तो ये इनके कुछ शॉर्टकमिंग्स थे। नाउ रिस्पॉन्डिंग टू द कलोनियल हिस्ट्री कुछ और हिस्टोरियंस आए, सच एज नेशनलिस्ट्स और मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस एटसेट्रा, राइट। दे हैव ट्राइड टू रीइंटरप्रेट मेनी ऑफ द नैरेटिव्स दैट वर क्रिएटेड बाय द कलोनियल हिस्टोरियंस, बट दे हैव नॉट बीन एबल टू कंप्लीटली ब्रेक द नैरेटिव ऑफ वो जो लूजर वाला टैग लगा हुआ था, वो वाला नैरेटिव कंप्लीटली ब्रेक नहीं कर पाए। क्यों नहीं कर पाए, अब देखो, अगर मान लो आप कोई गेम इन्वेंट करते हो, बोर्ड गेम ही इन्वेंट करते हो, राइट, एंड यू आस्क योर फ्रेंड टू कम एंड प्ले विद यू, आर यू गोइंग टू हैव एन एडवांटेज और नॉट? क्यों, क्योंकि सारे रूल्स आपने सेट किए हैं, सारे पैरामीटर्स आपने सेट किए हुए हैं, ऑल द टूल्स हैव बीन क्रिएटेड बाय यू एंड यू हैव डन दिस इन अकॉर्डिंग्स विद योर ओन अबिलिटीज, ठीक। तो जो पैरामीटर्स ऑफ हिस्ट्री राइटिंग है, सिस्टमैटिक स्टडी ऑफ हिस्ट्री है, वॉट इट मीन्स टू एक्चुअली स्टडी हिस्ट्री, जो एविडेंस बेस्ड हिस्ट्री है उसको स्टडी करने के लिए कुछ स्टैंडर्ड्स उनको फॉलो करना है, ये सारे पैरामीटर्स तो अंग्रेजों ने सेट करे थे। वॉट वर दीज अदर हिस्टोरियंस डूइंग, दे वर ट्राइंग टू चैलेंज द कलोनियल नैरेटिव विद इन द पैराडाइम दैट दे हैड क्रिएटेड, द ब्रिटिश हिस्टोरियंस हैड क्रिएटेड, ठीक है। तो पार्शली चैलेंज किया बट दे वर नॉट एबल टू कंप्लीटली shatter it, ठीक है, and thus there is now a more concerted effort to decolonize the mind and instill a sense of pride in our own culture among Indians. Why? Because जब तक ये नहीं होगा, India cannot with confidence march into the future. जब तक आप खुद को hate करते रहोगे, will you be able to address the criticism that the others level against you? नहीं, कोई भी बोलेगा कि यार आपके यहाँ तो दंगे होते हैं, आपकी डेमोक्रेसी बहुत वीक है, आपके यहाँ मीडिया फ्रीडम नहीं है, आप पहले क्या करोगे, हाँ this is all true and we should first introspect and then we can come on the international stage and then यहाँ पे contribute कर सकते हैं, right? That is not what is required as of now. अब there is more of a sense of confidence that is required. Now one of the ways in which this is being done, अभी 28 मई को क्या हुआ, दो इंपॉर्टेंट चीजें हुई, एक तो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन हुआ,
दूसरा पार्लियामेंट का ओपनिंग हुआ, ठीक है। तो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग is a living, breathing example of how the present ruling government is trying to decolonize the mind and inculcate a sense of pride in our past. कैसे? क्या क्या इसमें नया देखने को मिलता है? बिल्डिंग के ऊपर क्या है? नेशनल एम्बलम है, वहां पे उसमें क्या कॉन्ट्रोवर्सी हुआ था? बहुत अग्रेसिव है, they are very aggressive lions, ठीक है। और कुछ नया देखने को मिला? That many of the iconography and the heraldry, जो कि अलग अलग जहां पे installed है imagery, that has been inspired by ancient Indian mythology, Hindu literature. For example, गज द्वार, अष्ट द्वार, मकर द्वार, शार्दुल द्वार, etc. कई सारे ऐसे फ्रीडम फाइटर्स जो कि आज तक यू कैन से इधर विलनाइज किए गए थे या फिर इग्नोर करे गए थे, नाउ दे हैव बीन गिवन अ प्लेस ऑफ प्राइड विद इन द बिल्डिंग, जैसे कि वीर सावरकर, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह एट्सेट्रा, अब इन लोगों को प्लेस ऑफ प्रोमिनेंस उसके अंदर दिया गया है। तो न्यू आइकॉनोग्राफी एंड glorification of some unsung heroes of India's freedom struggle, right? As a symbol of the transfer of power, एक नया instrument introduce किया गया है, सेंगोल। वो कहां से borrow किया गया है? चोला past से, right? Now, ये आइडिया तो आप सबको मिल रहा होगा दैट हाउ दिस काइंड ऑफ सिंबलिज्म इज गिविंग एन इंडिकेशन टू द पीपल दैट व्हाट दे शुड अप्रिशिएट एंड व्हाट दे शुड नॉट, एंड इसका बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है लोगों के ऊपर। रोड पे चलते होंगे, गाड़ियां वगैरह दिखती होंगी आप लोगों को, सबसे भौकाल वाली गाड़ी कौन सी होती है? नहीं नहीं मतलब जो भैया जी लोग चलाना पसंद करते हैं, फॉर्चुनर, राइट? आज से 15-20 साल पहले देखते तो कौन सी होती थी? अम्बेसडर होती थी, राइट? क्यों क्यों है ऐसा? क्या लगता है, अच्छी गाड़ी थी इसलिए चलती है? अच्छी गाड़ियां तो और भी बहुत सारी हैं। सी, ये ऑलमोस्ट कहीं पे ऐसा लिखा नहीं हुआ है, बट दीज हैव बिकम सिंबल्स ऑफ पावर इन इंडिया। फॉर्चुनर हो गया, अम्बेसडर हो गया, इसके ऊपर हमेशा आपको नीली लाल बत्ती मिल जाएगी, राइट? सो दे हैव अ ग्रेट एस्पिरेशनल वैल्यू अमंग द पीपल। जो लोग अब फॉर्चुनर चलाएंगे या फिर एम्बेसडर चलाएंगे, उन लोगों को लगेगा कि आज के भैया जी हम ही हैं। एंड ऐसा इसलिए है बिकॉज द पॉलिटिकल एलीट, द एडमिनिस्ट्रेटिव एलीट आर एसोसिएटेड विद दीज सिंबल्स। तो इसका मतलब क्या हुआ? दैट वो जो एलीट्स हैं उनका सोसाइटी के या फिर कल्चर के ऊपर एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस होता है, राइट? तो दे आर ऑलमोस्ट लाइक द टेस्ट मेकर्स ऑफ द सोसाइटी, दे यू कैन से ट्रेंड सेटर्स ऑफ द सोसाइटी होते हैं। एंड इफ दे आर प्रमोटिंग दिस काइंड ऑफ आइडियोलॉजी देन इट हैज अ बिग इम्पैक्ट। अब ये बताओ कि ऐसा क्या किसी रूलिंग क्लास ने करने की कोशिश पहली बार करी है, थ्रू आर्किटेक्चर अपनी आइडियोलॉजी को रिफ्लेक्ट करे? नहीं, पहले भी हो चुका है, राइट? तो एंशियंट और मेडिवल पास्ट में जो रूलिंग क्लास होता था, व्हाट काइंड ऑफ मॉन्यूमेंट्स डिड इट यूज टू हैव इंस्टॉल्ड? रिलीजियस मॉन्यूमेंट्स, कहीं पे मस्जिद बना दिया, टेंपल बना दिया, स्तूपा बना दिया, केव बना दिया, कोई मकबरा बना दिया, टूम बना दिया, मदरसा बना दिया, यूनिवर्सिटी बना दी, ये सब, ठीक है। अब
आपको क्या लगता है कि उस समय सबसे ज्यादा पावर, सबसे ज्यादा पैसा किसके पास था, बेस्ड ऑन द काइंड ऑफ मॉन्यूमेंट्स दैट वर बीइंग मेड? या तो पॉलिटिकल एलीट और द रिलीजियस एलीट, ठीक है? ब्रिटिश पीरियड में किस चीजों के ऊपर, किस कौन कौन से मॉन्यूमेंट्स बनने शुरू हुए, या किस तरह के बिल्डिंग एक्सरसाइज के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस पैसा लगने लगा? फोर्ट्स हो गए, गैरिसन टाउन्स हो गए, कैंटोनमेंट एरियाज हो गए, जेल हो गए, रेलवेज हो गए, पोर्ट्स हो गए। अब क्या समझ में आता है कि सबसे ज्यादा पावर, सबसे ज्यादा पैसा किसके पास था? गवर्नमेंट ऑफिशियल्स या फिर ब्रिटिश कैपिटलिस्ट्स? ठीक है, पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंस के बाद किस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर आपको देखने के लिए मिला है? इंडिपेंडेंस से लेकर अभी तक सबसे ज्यादा पैसा, सबसे ज्यादा फोकस किस तरह की बिल्डिंग्स को, किस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर को दिया जाता है? अरे कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, एक्सपेंशन ऑफ रेलवेज हो गया, एयरपोर्ट्स, पोर्ट्स हो गया, हॉस्पिटल्स हो गए, स्टेडियम्स हो गए, स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज, पार्क्स, नेशनल पार्क्स, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, अब इन सब के लिए पैसा आता है, राइट? अब ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है और जो पहले के मॉन्यूमेंट्स थे उनमें कोई डिफरेंस दिख रहा है आपको क्या? पहले के जो मॉन्यूमेंट्स थे, वर दे एक्सेसिबल टू द जनरल पब्लिक? नो। अब जो भी सारे मॉन्यूमेंट्स हैं, दे आर ऑल एक्सेसिबल टू द जनरल पब्लिक। तो क्लियर इंडिकेशन क्या है? दैट दीज आर ऑल इन द इंटरेस्ट ऑफ द जनरल पब्लिक, बिकॉज सॉवरेनिटी लाइज विद द पीपल नाउ, एंड गवर्नमेंट्स आर पॉपुलरली इलेक्टेड गवर्नमेंट्स। दैट इज वाई द आर्किटेक्चर ऑफ एनी एज इज गोइंग टू रिफ्लेक्ट द आइडियोलॉजी ऑफ द रूलिंग क्लास। पहले के जमाने के लोग, एंशियंट और मेडिवल पीरियड के लोग, अपनी जो एंसेस्ट्री है, डायनेस्टिक एंसेस्ट्री, उसके ऊपर फोकस करते थे या फिर रिलीजन के ऊपर फोकस करते थे। अंग्रेज अपनी आइडेंटिटी के ऊपर, अब क्या है दैट जनरल पब्लिक से रिलेटेड मॉन्यूमेंट्स के ऊपर फोकस होने लग गया है, ठीक है? सो द यूज ऑफ आर्ट एंड आर्किटेक्चर टू रीइंफोर्स द टेस्ट ऑफ द एलीट क्लास एज द पॉपुलर टेस्ट इज नथिंग न्यू, ठीक है? अब ये क्यों कर रहे हैं ऐसा? व्हाई डज द एलीट फील द नीड टू इम्पोज इट्स ओन आइडियोलॉजी ऑन द कॉमन पीपल? क्यों होता है? एक सिंपल आंसर है, क्या? दे आर इन सर्च ऑफ समथिंग। ऐसा करने से उनको कुछ मिलता है वापस, पॉपुलैरिटी। दैट पॉपुलैरिटी इज गोइंग टू मैनिफेस्ट इटसेल्फ इन लेजिटिमेसी, ठीक है? सो ऑल ऑफ देम आर इन सर्च फॉर लेजिटिमेसी। राइट नाउ, इज आर्ट एंड आर्किटेक्चर the only medium to cement the legitimacy of the ruling class? केवल एक ही medium होता है या और भी बहुत सारे mediums होते हैं, और भी कई सारे instruments होते हैं? Historically हमें क्या देखने के लिए मिला था? Ancient और medieval period में what were these instruments? क्या instruments हुआ करते थे? सबसे इंपॉर्टेंट आइडियोलॉजिकल टूल प्री मॉडर्न पीरियड का क्या हुआ करता था, जिसमें सब लोग बिलीव करते थे और बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीफ हुआ करता था? रिलीजन, ठीक है? यस, द आइडिया ऑफ गॉड, हेवन एंड हेल, पाप प्रायश्चित, ये सब में बहुत ज्यादा बिलीव करते थे लोग। और रिलीजन को समझने की चाबी कहां होती थी? अरे रिलीजियस किताबों में, राइट?
So religion through religious literature and also through secular literature. For example, Samudragupta, how did he legitimize his rule? Ideologically, isne kya bola? That I am an incarnation of Vishnu. ठीक है? Chandragupta the second, Vikramaditya, how did he come to power? War of succession with his elder brother Ramgupta. Ramgupta was overthrown, assassinated, and he then installed himself on the throne. And usko justify kaise kiya? By creating the narrative that Ramgupta was an unworthy ruler, right? And is narrative ko usne logo mein popularize kaise kiya? Through a popular medium, drama. Ek bahut important drama isne likhwaya through Vishakhadatt, Devi Chandraguptam. ठीक है, अर्ली मेडिवल पीरियड में देख लीजिए, राजपूत्स, हाउ डिड द राजपूत्स रिलीजियसली लेजिटिमाइज देयर रूल? बाय एंटरिंग इनटू अ कोलैबोरेशन विद द प्रीस्टली क्लास, ब्राह्मणिकल क्लास. अब ब्राह्मणिकल क्लास का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल था the maintenance and elaboration of religious literature as well as dynastic genealogies. So dynasty ke records maintain karna aur religious literature ko maintain karna inka kaam tha, usko elaborate karna inka kaam tha. Rajputs ne kya bola? That we want to legitimize our rule in the eyes of the people. We ourselves are outsiders and have no direct claim to the throne, but the brahmins can help us, the priestly class can help us. Kaise? We are going to give the priestly class lot of land and gifts, lots of donation, and उसके बदले में आप क्या करिए, हमारे नाम को जो ancient dynasties हैं उनके genealogical records के साथ join कर दीजिए. ठीक है, and those dynastic records were then collated with the Purans. Purans were the ancient dynastic records as well as mythological records of various gods and goddesses. In fact, Islamic period में भी similar attempts हुए हैं. For example, अकबर ने 1579 में एक नया, you can say, ordinance निकाला, decree निकाला, known as the मजहरनामा. ठीक है, now Islam में who is supposed to be the leader, both spiritual and political, of the entire Islamic community, पूरी दुनिया में, इसको बोलते हैं खलीफा, कैलिफ, right? एक official हुआ करता था खलीफा. Now, अकबर did not like the fact that Indian dynasties को भी खलीफा को अपना superior मानना पड़े. He wanted equality with them. तो थ्रू दिस मजहरनामा उसने क्या बोला कि यहाँ के खलीफा हम ही हैं, आई एम इन नो वे इनफीरियर टू द कैलिफ. इनफैक्ट ही वेंट ओवर एंड अबव दैट. इसने कुछ ऐसे टाइटल्स अज्यूम किए अब जो कि ओरिजिनली प्रॉफिट मोहम्मद को दिए गए थे, इंसान ए कामिल, इमाम ए आदिल. तो इसने अपने आप को खलीफा से बड़ा बता दिया और बराबरी करी किससे, सीधे प्रॉफिट मोहम्मद से. ठीक, तो इन द आईज ऑफ द पीपल ही वॉज ट्राइंग टू लेजिटिमाइज हिज रूल. अब ये जो मुस्लिम्स के उस समय प्रीस्टली क्लास होता था, उलेमाज एंड सम कॉन्जर्वेटिव मुस्लिम्स को पसंद नहीं आया, तो 1580-81 में उसके अगेंस्ट रिवोल्ट्स हुए. तो अब इसने एक नई तरकीब निकाली, क्या यार रिलीजन की वजह से बड़े फसाद दंगे हो रहे हैं, बड़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, लेट मी डिमिनिश द रोल ऑफ रिलीजन इटसेल्फ इन इंडियन पॉलिटिक्स. कैसे? नाउ he came up with the Tauhid-e-Ilahi or the Deen-e-Ilahi.
पहले तो पैगंबर से बराबरी करी थी, अब किससे बराबरी करी? सीधे क्रिएटर से, सीधे अल्लाह मियां से। ठीक है, तो दिस आइडिया दैट रिलीजन एंड लिटरेचर कैन बी यूज्ड टू लेजिटिमाइज द रूल ऑफ द पॉलिटिकल एलीट अमंग द पीपल इज नॉट न्यू। ये बहुत पहले से चला आ रहा है। ठीक है, डू यू थिंक दैट दीज टूल्स वुड बी द प्रेफर्ड मीडियम फॉर द इंडोक्ट्रिनेशन एंड आइडियोलॉजिकल सुप्रीमेसी इन अ मॉडर्न रैशनल सोसाइटी, या फिर ये केवल प्री रैशनल सोसाइटीज में लग सकते हैं? ऐसी सोसाइटीज जहां पे लोग रिलीजन में बहुत ज्यादा बिलीव करें, सुपरस्टिशियस हो, बहुत ज्यादा एजुकेटेड ना हो, क्रिटिकल थिंकिंग ना हो, वहां पे ये वाले आइडियोलॉजी ज्यादा सक्सेसफुल होगी? या फिर ऐसी सोसाइटी में जहां पे लोग क्रिटिकली थिंक करते हों, साइंटिफिक टेंपर अच्छे से डेवलप्ड हो, दे हैव द एबिलिटी एंड टूल्स टू क्वेश्चन देयर सराउंडिंग्स, वहां पे इस तरह के जस्टिफिकेशंस यूजफुल होंगे? पहले वाले में, दूसरे वाले में? पहले वाले में, दूसरे वाले में ये काम नहीं करेंगे। ठीक है, दैट इज व्हाई द ब्रिटिश हैड टू कम अप विद एन एंटायरली न्यू आइडियोलॉजिकल टूल इन ऑर्डर टू जस्टिफाई देयर रूल। और इन्होंने कौन से टूल को अपनाया? समथिंग दैट दे वर कंप्लीटली इन चार्ज ऑफ, समथिंग जिसके पैरामीटर्स ये खुद सेट कर रहे थे, दैट इज हिस्ट्री। ठीक है, तो ऑन द बेसिस ऑफ हिस्ट्री, जिसका बेसिस लीगल एंड रैशनल है, सॉरी रैशनल एंड लॉजिकल है, दे ट्राइड टू लेजिटिमाइज देयर रूल। नाउ आपसे एक और सिंपल सवाल मैं पूछता हूं, दैट अमंग ऑल द रूलर्स ऑफ मेडिवल इंडिया ग्रेटेस्ट अचीवर आप किसको कंसिडर करते हो मेडिवल? इल्तुतमिश को। अच्छा, और सबसे ज्यादा वेल नोन कौन है? अकबर, राइट? ज्यादातर लोगों से पूछोगे तो इल्तुतमिश नहीं बोलेंगे, अकबर ही बोलने वाले हैं, राइट? नाउ ऐसा क्यों होता है? व्हाई डू यू थिंक इट हैपेंस? अच्छा, मैं एक और सवाल पूछता हूं, व्हाई नॉट कृष्णदेव राय? भाई उनके अचीवमेंट्स भी, देवर नो लेसर, राइट? इनफैक्ट ही हैड लेसर टाइम टू डू दिस, द कंडीशंस दैट ही वाज फेसिंग वर मच मोर चैलेंजिंग आल्सो, राइट? सो व्हाई नॉट हिम, व्हाई ओनली अकबर? क्यों होता है ऐसा? देखो, आपके मन में ना कुछ बायसेस इनहेरेंटली होते हैं। फॉर एग्जांपल, मैंने पूछा मेडिवल, तो आपने एसोसिएट क्या किया? इस्लामिक हिस्ट्री, राइट? तो जितने भी नॉन इस्लामिक रूलर्स हैं, आपने उनके बारे में पूछना ही बंद कर दिया, एंड यू पिक्ड योर ओन फेवरेट फ्रॉम अमंग द इस्लामिक रूलर्स। तो एक तो ये वाला बायस है इसमें, ठीक? दूसरा बायस क्या है? दैट जनरली जब नॉर्थ इंडियंस हिस्ट्री को पढ़ते हैं, तो दे आर ऑलमोस्ट ब्लाइंड टू एनी इंडियन हिस्ट्री विच इज नॉट नॉर्थ इंडियन, ठीक है? सो इवन अ वेरी टॉल फिगर लाइक कृष्णदेव राय इज गोइंग टू कास्ट अ वेरी शॉर्ट शैडो, क्योंकि उसके बारे में ना उन्होंने ज्यादा पढ़ा है, ना बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी है, ठीक है? सो एक नॉर्दर्न बायस भी है, राइट? एंड ये बायस क्यों इमर्ज होता है, कहां से आता है? भाई हिस्ट्री आपने तो लिखी नहीं है, तो इसका मतलब कि आपकी हिस्टोरिकल अंडरस्टैंडिंग द ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रिटन हिस्ट्री उसका रिजल्ट है। और सबसे पहले हिस्ट्री लिखनी किसने शुरू करी मॉडर्न इंडिया में? अंग्रेजों ने लिखनी शुरू करी, बिकॉज दीज पीपल सफर्ड फ्रॉम दिस काइंड ऑफ बायस either knowingly or unknowingly, that is why we have also inherited the same biases, ठीक है? Now, coming back to this question, कि कैसे अंग्रेजों ने history को use किया in order to legitimize their rule, एक बहुत छोटा सा example, मैंने पूछा था कि tallest leader of medieval India, ruler of medieval India, ज़्यादातर लोग अकबर मानते हैं, लेकिन अगर किसी colonial historian से पूछोगे, they would not answer with अकबर. What are they going to answer with? शेर शाह सूरी।
क्यों? सी द ब्रिटिश वर इनहेरिटिंग द एम्पायर ऑफ इंडिया एटलीस्ट परसेप्टिवली फ्रॉम द मुगल्स, ठीक है? तो उनको क्या करने की जरूरत थी? अपने रूल को लेजिटिमाइज करने के लिए मुगल्स के रूल को डिलेजिटिमाइज करना था। द ग्रेटेस्ट अमंग द मुगल रूलर्स अकबर। तो अगर अकबर का कद को किसी तरह से छोटा कर दें तो उनका कद कंपैरिजन में ऑटोमेटिकली ऊंचा हो जाएगा। एंड अकबर के कद को छोटा करने के लिए क्या करना होगा? यू हैव टू डी रिकग्नाइज हिज लिमिटेड हिज अचीवमेंट्स एंड इन प्लेस असाइन ऑल ऑफ दोज अचीवमेंट्स टू अनदर रूलर, प्रेफरेबली हिज प्रीडिसेसर, दैट इज शेरशाह सूरी, ठीक है? सो दिस इज अनदर एग्जाम्पल ऑफ हाउ हिस्ट्री कैन बी यूज by the ruling class to legitimize its position, to legitimize its rule. Clear? Talking about the छेड़खानी done by the British, Indian history को कितने part portions में divide किया जाता है? तीन portions, right? कौन कौन से? Ancient, medieval and modern, right? आपके जो इंडियन हिस्ट्री वाले पोर्शंस हैं पेपर वन और पेपर टू, वो भी दोनों इसी में डिवाइडेड हैं। दिस वाज नॉट ऑलवेज द केस, ठीक है? सो जो कॉलोनियल हिस्टोरियंस थे मोस्ट ऑफ देम वर ऑफिशियल्स ऑफ द ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। वन सच ऑफिशियल वाज जेम्स मिल। 1817 में ये बंदा एक किताब पब्लिश करता है, हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया, राइट? एंड ही आल्सो डिवाइड्स द इंडियन पास्ट इनटू थ्री फेजेस। बट ये एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न में नहीं डिवाइड करता है। ये किस में डिवाइड करता है? इंडियाज हिंदू पास्ट, इंडियाज मुस्लिम पास्ट एंड इंडियाज ब्रिटिश पार्ट। राइट? नाउ व्हाई डू यू थिंक ही डिड दिस? क्यों किया होगा? व्हाई डिड ही चूज टू डिवाइड इंडियन हिस्ट्री फर्स्ट ऑफ ऑल इन थ्री पार्ट्स ओनली एंड व्हाई ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजियस आइडेंटिटी? फर्स्ट ऑफ ऑल ही वाज आल्सो सफरिंग फ्रॉम अ पर्टिकुलर बायस एंड उसका एक मोटिवेशन और भी। What was the bias that he was suffering from? He had inherited the legacy of European history writing. Now, traditionally, ये माना जाता है जब 18th और 19th century में European history को systematically record करना शुरू किया गया तो उसको भी तीन parts में divide किया गया था. That is, the classical or the ancient period, the dark or the medieval age and the modern age after enlightenment, ठीक है? अब ये pattern of tripartite periodization ऐसा का ऐसा ही James Mill ने उठाया और Indian history के ऊपर चिपका दिया, ठीक है? So that is what he did, that is why tripartite division. Why on the basis of religion and ethnicity? क्यों किया होगा? नहीं, ऐसा narrative क्यों create किया that in the earliest phase of Indian past, India was ruled by Hindu rulers, second portion में Muslim rulers, third portion में British rulers. ऐसा narrative क्यों create किया? First of all, ये ऐसा बंदा था जो अपने पूरे करियर में हिंदुस्तान कभी आया नहीं, ठीक है? तो ब्रिटेन में लिख करके इंडियन हिस्ट्री लिख रहा था ये, राइट? एंड दस ही लैक अ कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग ऑफ द इंडियन सोसाइटी, राइट? किताबों में पढ़ के आपको इंडियन सोसाइटी के बारे में आज क्या पता लगता है? डाइवर्स सोसाइटी है, रिलीजन, लैंग्वेज, कास्ट, जेंडर, these are important distinctive features and even cleavages in the Indian society. Problems pata lagti hain, kuch achhi cheezein pata lagti hain, right?
उस समय का जो इसके पास मटेरियल था, डू यू थिंक इतना ज़्यादा सिस्टमेटिकली स्टडीड मटेरियल रहा होगा? नहीं रहा होगा, राइट? क्योंकि उस समय के जो क्रॉनिकलर्स भी थे, व्हाट डिड दे यूज टू कलेक्ट व्हाट काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन? उस समय तक इंडिया में कोई भी सेंसस हुआ था? कोई सेंसस नहीं हुआ था, राइट? उस समय इंडिया का कोई इंडेक्स प्रिपेयर किया जाता था ह्यूमन डेवलपमेंट का? कोई नहीं प्रिपेयर किया जाता था। वॉज देर अ सेंसस ऑफ लैंग्वेजेस? ये पता ही नहीं था अंग्रेजों को कितनी लैंग्वेजेस बोली जाती हैं इंडिया में। वर द ब्रिटिश इन 1817 कंट्रोलिंग लार्ज पार्ट्स ऑफ इंडिया और स्टिल लिमिटेड पोर्शंस ऑफ इंडिया? लिमिटेड पोर्शंस ऑफ इंडिया, राइट? देयर फोर डिड जेम्स मिल हैव द नेसेसरी टूल्स टू एनालाइज द इंडियन सोसाइटी इन इट्स एंटायरिटी? नहीं। तो इंडियन सोसाइटी, जिसकी सोसाइटी पॉलिटी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर एंड कल्चरल ट्रेडिशंस को के ऊपर उसको पास्ट में डेल्व करना था, उसके पास कंप्लीट बेसिस था उसका? नहीं था। तो दैट इज वाई ही मडल्ड द आइडियाज ऑफ कास्ट एथनिसिटी रिलीजन एंड ही केम अप विद दिस एक्सट्रीमली सिंपलिस्टिक एक्सप्लेनेशन ऑफ इंडियाज पार्ट इन थ्री इंडियाज पास्ट इन थ्री पोर्शंस, हिंदू मुस्लिम एंड ब्रिटिश पास्ट। ठीक है, एक और डिजाइन दिखता है इसका, साजिश दिखती है, कॉन्स्पिरेसी। क्या? दैट बाय क्रिएटिंग दिस नैरेटिव व्हाट इज ही ट्राइंग टू डू? कि ब्रिटिश इंडिया को तो इक्वेट कर रहा है ये मॉडर्नाइजेशन से, हिंदू पास्ट को इक्वेट कर रहा है ये इंडिया की क्लासिकल एज से, और मुस्लिम पास्ट को इक्वेट कर रहा है ये डार्क एजेस से। ठीक है, तो अब हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच में हमेशा कंपटीशन रहेगा। ठीक है, दे आर बोथ गोइंग टू मिस्ट्रस्ट ईच अदर। एंड ये हिस्ट्री जो लिखी जा रही है, इसको सबसे पहले पढ़ने कौन वाला है? हिंदूज और मुस्लिम्स में जो कॉमन पीपल हैं, एलीट्स हैं, एलीट्स। एंड दीज पीपल आर गोइंग टू बिकम द सोशल लीडर्स, द इम्पॉर्टेंट लॉयर्स, टीचर्स, पोलिटिकल लीडर्स एट्सेट्रा। एंड अगर ये लोग इस सेंस के साथ इंडोक्ट्रिनेट हो जाते हैं, आर दे इज द सेम सेंस नॉट गोइंग टू परकुलेट डीपर इन टू दिस सोसाइटी? येस इट इज। एंड दोनों अंग्रेजों को कैसे कैसे देखेंगे? एज द हार्बिंजर्स ऑफ मॉडर्नाइजेशन। दस द ब्रिटिश वर ट्राइंग टू वेरी क्लेवरली इंसर्ट देमसेल्स परमानेंटली एज द हार्बिंजर्स ऑफ मॉडर्निज्म एंड अ नेसेसिटी इन इंडियाज फ्यूचर। कि अगर अंग्रेज चले जाएंगे तो एक तो इन दोनों के बीच में लड़ाई होने लग जाएगी और दूसरा मॉडर्नाइजेशन का नामो निशान गायब हो जाएगा। ठीक है, दैट इज हाउ देवर ट्राइंग टू इंडॉक्ट्रिनेट आवर पास्ट। ठीक, सो इज द बेसिस फॉर दिस ट्राइपार्टाइट डिविजन रैशनल और नॉट? इट इज नॉट रैशनल, दैट इज वाई कुछ चेंजेस लाने थे। फर्स्ट सेट ऑफ हिस्टोरियंस टू चैलेंज दिस कौन? नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस। इन्होंने क्या किया? दे सिंपली चेंज दी नॉमेनक्लेचर। हिंदू पीरियड को नया नाम दिया, एंशियंट। मुस्लिम पीरियड को नया नाम दिया, मेडिवल। और ब्रिटिश पीरियड को नया नाम दिया, मॉडर्न। ठीक है, बट डिमार्केशन रिमेन्ड दी सेम। अंग्रेजों ने क्या किया था? व्हाट वाज दी वॉटरशेड बिटवीन दी हिंदू एंड मुस्लिम पीरियड? दी इन्वेजन्स ऑफ मोहम्मद गौरी एंड हिज विक्ट्रीज ओवर पृथ्वीराज चौहान, राइट? एंड दी अदर रूलर्स, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ दिल्ली सल्तनत। तो यहां पे दिस वाज वन इंपॉर्टेंट डेट, और ट्रांजिशन बिटवीन मेडिवल एंड मॉडर्न कब हुआ था अकॉर्डिंग टू द ब्रिटिश? विद द बैटल ऑफ प्लासी। हाउएवर द नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस, इवन दो दे चेंज द नेम्स, दे नेवर चैलेंज्ड दीज डेट्स। इसका मतलब नाम बदलने के अलावा इन्होंने और कुछ किया इस फील्ड में? लिटिल एल्स।
Yes, they tried to challenge the negative tropes created by the British about Indians, but they never challenged the basis for history writing in India, the basis for this tripartite periodization. ठीक, फिर इसके बाद आते हैं मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस. Now what they did was that they carried forward the new names for the tripartite periodization done by the nationalist historians, the ancient, medieval and modern. Naam to yahi rahenge but basis for periodization ye inhone change kar diya, right? Now according to the Marxists, what is the basis for all historical change? Economy. ठीक है, that the entire world structure is created upon the basic structure of economy. The history of the world is a history of world materialism. ठीक है, and all the other superstructures, चाहे वो political systems हो, economic systems हो, social systems हो, cultural systems हो, all of them are erected upon the economic basic structure, right? तो अब इन्होंने किस तरह का स्टडी इसमें इंट्रोड्यूस किया? सिस्टमैटिक स्टडी. इन्होंने बोला दैट द बेसिस फॉर पीरियडाइजेशन शुड नॉट सिंपली बी डायनास्टिक चेंज और एनी बैटल, रादर इट शुड बी सोशियो इकोनॉमिक चेंजेस. ठीक है, पहले फॉर द ट्रांजिशन फ्रॉम एंशियंट टू मेडिवल पीरियड कौन सा इंपॉर्टेंट डेट माना जाता था? 1206 एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द दिल्ली सल्तनत. बट वॉज दैट डेट एनी लॉन्गर यूजफुल? नो. क्यों? अब सोशियो इकोनॉमिक चेंजेस के लेंस के थ्रू हिस्टोरिकल चेंजेस को परसीव करने की जरूरत है. तो नाउ अ न्यू वॉटरशेड वॉज नीडेड एंड इन्होंने क्या बोला? The beginning of feudalism shall indicate the transformation of Indian history from the ancient to the medieval period. ठीक है, similarly modern के लिए भी एक ऐसा ही process इन्होंने underline किया, right? Now my question is, इज दिस पर्टिकुलर बेसिस रैशनल या इसमें और भी कुछ चेंजेस की जरूरत है? इज इट परफेक्ट और नॉट? इट इज नॉट परफेक्ट. वाई? बिकॉज जिस टाइम पर मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस अपनी हिस्ट्री लिख रहे थे उससे 40 साल पहले यूरोपियन मार्क्सिस्ट यूरोप की हिस्ट्री को ऑलरेडी इंटरप्रेट कर चुके थे, राइट? एंड दे हैड इंटरप्रेटेड यूरोपियन हिस्ट्री थ्रू दिस सोशल एंड इकोनॉमिक चेंज ऑलरेडी. सो वंस अगेन व्हाट द मार्क्सिस्ट हिस्टोरियंस ऑफ इंडिया हैड डन वाज दे हैड सिंपली चेपोड द पेडागॉजी ऑफ यूरोपियन मार्क्सिस्ट हिस्ट्री. उसमें कुछ अपना नहीं था. एंड अपॉन क्लोजर एग्जामिनेशन इट बिकम्स वेरी वेरी क्लियर दैट द पैटर्न ऑफ हिस्टोरिकल चेंज इन यूरोप एंड इंडिया, सोशियो इकोनॉमिक पैटर्न ऑफ चेंज, दे आर एंटायरली डिफरेंट. उनमें बहुत कम सिमिलैरिटीज देखने के लिए मिलती हैं. फॉर एग्जाम्पल, इंडियन फ्यूडलिज्म इज वेरी वेरी डिफरेंट फ्रॉम यूरोपियन फ्यूडलिज्म. हम आगे जाके इसको कवर भी करेंगे अपने सिलेबस में. एंड दैट इज वाई इट इज नॉट एंटायरली लॉजिकल, एंटायरली रैशनल. बट इज इट एन इम्प्रूवमेंट ओवर द प्रीवियस वन? इट इज अ डेफिनेट इम्प्रूवमेंट. इज इट इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू पीरियडाइज द इंडियन पास्ट? इंपॉर्टेंट है या नहीं है? इंपॉर्टेंट तो है. क्यों इंपॉर्टेंट है? फॉर द सेक ऑफ फर्स्ट ऑफ ऑल एकेडमिक कन्वीनियंस एंड सेकेंडली हिस्ट्री इज अ स्टडी ऑफ चेंज थ्रू स्पेस और टाइम, थ्रू प्राइमरीली टाइम. ठीक है, एंड दैट इज व्हाई अ सेंस ऑफ टाइम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन एनालाइजिंग डिफरेंट स्टेजेस इन द पास्ट. तो हमारे पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है. ठीक है, तो दैट इज वाई
काम चलाने के लिए ठीक है, बट दिस पीरियडाइजेशन इज स्टिल फ्लॉड, राइट? नाउ कमिंग टू एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री, व्हाट कैन बी अ गुड वे टू कंपार्टमेंटलाइज एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री? कैसे कर सकते हो? रैशनल बेसिस क्या होना चाहिए? नहीं, एंशिएंट हिस्ट्री की बात कर रहा हूं, एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री को अगर आपको अलग अलग पोर्शंस में कंपार्टमेंटलाइज करना है तो उसके लिए एक ढंग का बेसिस क्या हो सकता है? डायनास्टिक चेंज, व्हाट एल्स? सोशियो पॉलिटिकल चेंजेस, और क्या? कल्चरल चेंजेस, और क्या? कॉइंस, और क्या? सी, हिस्ट्री को लिखने के लिए हिस्टोरियंस हैव टू अंडरटेक सम और द अदर काइंड ऑफ इन्वेस्टिगेशन. ठीक, क्या चीज इन्वेस्टिगेट करते हैं? वो सोर्सेस को इन्वेस्टिगेट करते हैं. ठीक, और एंशिएंट इंडिया डिफरेंट काइंड्स ऑफ सोर्सेस आर अवेलेबल फॉर डिफरेंट पीरियड्स. ठीक, एंड दिस अलाउज अस टू डिवाइड इंडियाज एंशिएंट पास्ट इनटू थ्री कैटेगरीज: प्री हिस्टोरिकल फेज, प्रोटो हिस्टोरिकल फेज एंड दी हिस्टोरिकल फेज. दोबारा बताओ, व्हाट इज द बेसिस फॉर दिस काइंड ऑफ कैटेगराइजेशन? द काइंड ऑफ सोर्सेज व्हिच आर अवेलेबल फॉर द स्टडी ऑफ ईच ऑफ दीज पीरियड्स. प्री हिस्ट्री का कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है? एब्सेंस ऑफ एनी लिटरेचर, रिटन मटेरियल नहीं है. तो दिस इज हिस्ट्री ऑफ दैट पीरियड ऑफ द ह्यूमन पास्ट जब ह्यूमन बींग्स के पास स्क्रिप्ट नहीं होता था. दे हैव नॉट रिटन बिहाइंड, लेफ्ट बिहाइंड एनी रिटन टेक्स्ट. देयरफोर आर्कियोलॉजिस्ट एंड हिस्टोरियंस मस्ट रिलाई ओनली एंड ओनली अपॉन आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस. ठीक है, प्रोटो हिस्टोरिकल फेज जो है, इट इज अ ट्रांजिशनल फेज बिटवीन प्री हिस्टोरिकल एंड हिस्टोरिकल फेज. इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है? दैट स्क्रिप्ट हैड ऑलरेडी कम अप, दीज पीपल हैव लेफ्ट बिहाइंड रिटन रिकॉर्ड्स, बट वी हैव नॉट बीन एबल टू यूटिलाइज देम फॉर वेरियस रीजंस, प्राइमरीली बिकॉज दे आर अनडिसाइफर्ड. ठीक है, तो ये तो एक लिटरेरी बेसिस हो गया प्रोटो हिस्टोरिकल को हिस्टोरिकल सॉरी प्री हिस्टोरिकल से डिस्टिंग्विश करने का. एक आर्कियोलॉजिकल बेसिस भी होता है, दैट प्री हिस्टोरिकल वो वाले पीरियड्स ज़्यादातर माने जाते हैं जहाँ पे एग्रीकल्चर नहीं शुरू हुआ था. ठीक है, प्रोटो हिस्टोरिकल ज़्यादातर वो वाले पीरियड्स माने जाते हैं जहाँ पे एग्रीकल्चर एग्जिस्ट करता था. दो तरह के बेसिस हैं, एक तो प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ लिटरेचर एंड प्रेजेंस ऑफ एग्रीकल्चर. ठीक, तो प्री हिस्टोरिकल में दोनों एबसेंट हैं, प्रोटो हिस्टोरिकल में दोनों प्रेजेंट हैं, बट द लिटरेचर इज नॉट यूटिलाइज. हिस्टोरिकल फेज, बोथ लिटरेरी एंड आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज एग्जिस्ट. ठीक, नाउ हम अपने सिलेबस के अलग अलग टॉपिक्स को भी इसी पैटर्न के अंदर फिट कर सकते हैं और उसको कैसे अप्रोच करेंगे वो भी यहां पे समझ सकते हैं. प्री हिस्ट्री किस पीरियड को बोला जाता है? दी स्टोन एजेस. कौन कौन सी एजेस? पेलियोलिथिक एज, मीजोलिथिक एज, नियोलिथिक एज, राइट, कैल्कोलिथिक एज और मेगालिथिक एज. अब ऐसा नहीं है कि देर आर नो कैलकुलिथिक कल्चर्स विच हैव नो रिटन एविडेंस और रिटन मटेरियल. कुछ कैलकुलिथिक कम्युनिटीज ऐसी भी थी जहां पे राइटिंग यूज टू एग्जिस्ट, बट लार्जली इन द इंडियन कॉन्टेक्स्ट मोस्ट कैलकुलिथिक कल्चर्स वर दोज जहां पे रिटन मटेरियल हमको नहीं देखने के लिए मिलता. दैट इज व्हाई वी हैव प्लेस्ड इट ओवर हियर. प्रोटो हिस्टोरिकल पीरियड में किसको डाल सकते हैं हम? The Harappan civilization, right?
Harappans had a logosyllabic script, pictographic script, more than 400 symbols थे उसमें, but it remains undeciphered. अलग अलग जगहों से राइटिंग के स्पेसिमेंट्स मिलते हैं, टैबलेट्स हो गए, सील्स हो गए, साइन बोर्ड्स हो गए, पॉटरी हो गए, पॉटशेट्स हो गए, बट वी डू नॉट नो हाउ टू रीड देम एंड दस वी मस्ट रिमेन रिलायंट अपॉन विच सोर्स आर्कियोलॉजी टू लर्न अबाउट द कंडीशंस ऑफ लाइफ ड्यूरिंग दिस पीरियड एज वेल. ठीक है, तो अब इन दोनों पीरियड्स में, प्री हिस्टोरिकल और प्रोटो हिस्टोरिकल पीरियड में, हाउ डू वी अंडरलाइन द प्रोसेस ऑफ हिस्टोरिकल चेंज, कैसे उसको पढ़ते हैं, कैसे उसको अप्रोच करते हैं? थ्रू द स्टडी ऑफ क्लाइमेटिक एंड टेक्नोलॉजिकल चेंजेस एंड व्हाट दीज चेंजेस, व्हाट वाज द इफेक्ट ऑफ दीज चेंजेस ऑन वेरियस सिस्टम्स, either on painting, on agriculture, on trade, crafts production, commerce, etc. इनके क्या क्या effects पड़े. So we have to study the history of or the process of change of pre and proto historical through the lens of climatic and technological changes only. इसके पास हमारे, इसके अलावा हमारे पास और कोई चारा नहीं बचता है. ठीक, now coming to the historical phase, कौन कौन से पीरियड्स आएंगे इसमें? द वैदिक एज और बुद्धा एज या फिर महाजनपदा पीरियड, और द मौर्यन एज. What else? Post-Mauryan age. तो इसमें foreign ruling groups, native ruling groups सब कुछ cover करना है हमें, Indo-Roman trade भी cover करना है. Foreign ruling groups such as Indo-Greek, Shakas, Parthians, Kushans, native ruling groups, Satvahanas, Sangam period, Cheras, Chulas, Pandyas, ये सब cover करना है हमको. Indo-Roman trade, right? Then after this we have the Gupta period, followed by post-Gupta period. तो इसमें हर्षवर्धन भी आ जाएगा, यशोवर्मन भी आ जाएगा, बहुत सारे लोग आते हैं, देखने हैं changes क्या क्या हुआ है. And finally the अर्ली मेडिवल एज. ठीक है, नाउ ऑल ऑफ दिस इज गोइंग टू कम विद इन द स्कोप ऑफ एंशियंट हिस्ट्री इंक्लूडिंग अर्ली मेडिवल एज. क्यों बोल रहे हैं ऐसा? बिकॉज द पैटर्न ऑफ हिस्टोरिकल चेंज दैट वी विटनेस इन द अर्ली मेडिवल एज इज ऑलमोस्ट द सेम एज द प्रीवियस पीरियड. ठीक है, तो उसी लाइन में कंटिन्यू कर रहा है. तो अभी हमने देखा था ना, क्लोज सिस्टम ओपन सिस्टम का डिस्कशन किया था, जो एक्सटर्नल वेरिएबल्स नीडेड थे कुछ नया चेंज इफेक्ट करने के लिए, दे वर एब्सेंट इन दिस पीरियड, राइट? तो इसको उसी हमको ट्रैजेक्टरी में कवर करना होगा. इज दिस मच क्लियर? नाउ व्हाट शैल बी द बेसिस फॉर द स्टडी ऑफ एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री इन द हिस्टोरिकल फेज. प्री एंड प्रोटो हिस्टोरिकल में तो हमने देख लिया था, वी हैव टू स्टडी इट थ्रू द लेंस ऑफ क्लाइमेटिक और टेक्नोलॉजिकल चेंज. यहाँ पे हमारे पास मटेरियल बहुत ज्यादा है, वी हैव बेटर अंडरस्टैंडिंग, डीपर अंडरस्टैंडिंग. तो वंस अगेन वी कैन अंडरलाइन सोशल चेंज, पॉलिटिकल चेंज, इकोनॉमिक चेंज एंड कल्चरल चेंज. एंशियंट इंडिया में इंपॉर्टेंट सोशल डायमेंशंस कौन कौन से हैं? द आइडियाज ऑफ वर्णा एंड कास्ट, द आइडिया ऑफ स्टेटस ऑफ विमेन, द पोजिशन ऑफ शूद्रास एंड
untouchables, the status of Indian education, to name a few. ठीक है, इसके this is all indicative. मैं आपको एक pattern बता रहा हूं कि ये चीजें हम cover कर सकते हैं historical period का, अगर कोई भी period का society cover कर रहे हैं तो. Similarly, polity में क्या cover कर सकते हैं? Dynastic changes, what else, wars के through territorial expansion या फिर contraction. ठीक है, and the nature of the political system, administrative structure, whether it was centralized, decentralized, feudalism था या absent था, right, those kinds of things. Administration, etc. Clear? साथ में हम revenue को भी cover करेंगे. Then, if we have to underline economy, what are we going to study? The status of agriculture, technology, manufacturing, crafts production, the importance of commerce, short and long distance trade, intermediate distance trade, the monetary system, भाई सिक्के किस तरह के थे, प्योरिटी कितनी थी, किस तरह के कॉइन्स इशू किए जा रहे थे, एटसेट्रा. एटसेट्रा. ठीक है, तो इन टर्म्स में हम इकोनॉमिक चेंज को अंडरलाइन कर सकते हैं. एंड हाउ अबाउट कल्चर, what are the important dimensions of cultural study for ancient India? Religion and philosophy or art forms, right, chahe paintings ho, chahe sculpture ho, etc., dance, music, whatever it is, or architecture, etc., right? So these are the terms in which historical change during the historical phase of ancient Indian history can be underlined. ठीक, now questions आपको किस तरह के आने वाले हैं? Are you simply going to be asked about the specific features of any particular period, society or economy? Rarely. आ सकते हैं बट काफी रेयर क्वेश्चंस आते हैं. व्हाई? बिकॉज अब यूपीएससी का फोकस पहले के बदले शिफ्ट हो रहा है. नाउ दे वांट यू टू अंडरस्टैंड द प्रोसेस ऑफ हिस्टोरिकल चेंज. तो अब अगर क्वेश्चन आएगा, यू मे बी आस्क्ड कि अर्ली और लेटर वैदिक सोसाइटी या पॉलिटी के बीच में कंपैरिजन पूछ लिया जाएगा, वेयर यू विल बी एक्सपेक्टेड टू अंडरलाइन द चेंज दैट इज हैपनिंग, द ट्रांसफॉर्मेशन दैट इज हैपनिंग. ठीक, अगर हिस्टोरियोग्राफी के ऊपर क्वेश्चन आता है, आर यू गोइंग टू सिंपली बी आस्क्ड टू अंडरलाइन वन सेट ऑफ हिस्टोरियंस व्यूज? नो. तो हिस्टोरियोग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चंस यूजुअली हमेशा और हमेशा एक डिबेट के फॉर्म में फ्रेम किए जाते हैं. फॉर एग्जांपल, ऑन द बेसिस ऑफ लिटरेचर, इंदिरा स्टैंड्स अक्यूज्ड. अक्यूज्ड ऑफ व्हाट? ऑफ हैविंग डिस्ट्रॉयड द हरप्पन सिविलाइजेशन. क्रिटिकली एनालाइज, तो आपको एक तो आर्यन इन्वेजन थ्योरी को बताना पड़ेगा, एलैबोरेट करना पड़ेगा क्या है. देन यू आर गोइंग टू हैव टू प्रेजेंट काउंटर व्यूज टू डीकंस्ट्रक्ट दैट थ्योरी, टू क्रिटिसाइज दैट थ्योरी, एंड इन द एंड यू हैव टू गिव योर ओन कंक्लूजन्स अबाउट इट. ठीक है, सो दैट इज वॉट वी आर गोइंग टू ट्राई एंड अंडरलाइन. अब हम कवर कैसे करने वाले हैं? फॉर एग्जाम्पल, द फर्स्ट थिंग दैट वी आर गोइंग टू कवर
सोर्सेस, ठीक। ये कल के लेक्चर में पहला टॉपिक ये कवर शुरू होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम अलग अलग तरह के सोर्सेस को कैटेगराइज करेंगे। आर्कियोलॉजिकल एंड लिटरेरी, देन इनके सब टाइप्स को देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में क्या क्या आ सकता है, आर्कियोलॉजिकल माउंड्स, कॉइन्स, इंस्क्रिप्शंस, मॉन्यूमेंट्स, आर्टिफैक्ट्स, ग्रेव्स एंड ग्रेव गुड्स एटसेट्रा, और भी बहुत सारी चीजें आ सकती हैं इसमें। लिटरेरी एविडेंस कैन फर्दर बी कैटेगराइज्ड इनटू रिलीजियस लिटरेचर, सेक्युलर लिटरेचर, ये तो दोनों इंडिजिनस हो गए, दैट मीन्स क्रिएटेड बाय इंडियन हिस्टोरियंस। देन अकाउंट्स ऑफ या फॉरेन ट्रैवलर्स, देन फर्दर इसको आप कैटेगराइज कर सकते हैं रिलीजियस लिटरेचर एसोसिएटेड विद बुद्धिज्म, जैनिज्म एंड हिंदुइज्म। अब इसमें भी अलग अलग कैटेगरीज के लिटरेचर होते हैं, सम आर कैनोनिकल टेक्स्ट, सम आर कॉमेंट्रीज, ट्रीटाइजेस एटसेट्रा, कुछ लॉ बुक्स होती हैं, राइट। उसको और भी ज्यादा आप रिफाइन कर सकते हो इस कैटेगराइजेशन को। सिमिलरली फॉरेनर अकाउंट्स को भी आप और ज्यादा रिफाइन कर सकते हैं, फॉरेनर्स हु केम फ्रॉम चाइना, द अरबिक वर्ल्ड, एंड ग्रीक ट्रैवलर्स, राइट। अब हमको देखना क्या है, दी रिलेटिव सिग्निफिकेंस ऑफ ईच ऑफ दीज कैटेगरीज, राइट। तो रिलेटिव सिग्निफिकेंस ऑफ लिटरेचर फॉर अनकवरिंग द पास्ट, रिलेटिव सिग्निफिकेंस ऑफ आर्कियोलॉजी फॉर अनकवरिंग द पास्ट, shortcomings of each of these sources. For example, if historians rely only and only upon religious Indian literature to uncover the past, will that create a good sense of Indian history? Nahi hoga, because they suffer from some biases. Secular literature hai, for example court chronicles hain, keval unke upar rely kar rahe hain, so will that be good history writing? No, kuch biases usme seep in ho jayenge. If we are considering only the accounts of foreign travelers, will that suffice? नहीं, उसमें भी कुछ ना कुछ problems होंगे, right? And then finally we have to address a particular debate in this region. क्या? That did the ancient Indians have a sense of history writing or historiography or not? ठीक है, colonial historians ने कहा है that ancient Indians did not record history at all. They were not aware about the importance of history, neither did they show any inclination of
recording history for the purpose of preserving it for posterity. ठीक है, कि future generations उन events के बारे में पढ़ करके सीखें. तो इन्होंने बोला है कि ऐसा नहीं था. Then some other historians have tried to refute this claim. ठीक है, so we are going to learn about that as well. But that is going to be in tomorrow's class. Idea क्या है? That we are trying to cover each and every important aspect of this particular chapter, this particular unit from the perspective of the exam. आपका क्या काम है? First of all, आपको previous year's papers के questions देख लेने चाहिए कम से कम, कि इस topic से कौन कौन से question आए हुए हैं, so that you have a good understanding of what is important, what is not. Second काम क्या है? क्लास में आना है, रेगुलरली अटेंड करना है. ठीक है, एंड थर्ड चीज क्या है? कोई भी डाउट होता है ना, जस्ट पॉज मी एंड आस्क मी. अगर मैं कुछ ऐसा डिस्कस कर रहा हूं कि उस समय पॉज नहीं हो सकता, तो आई विल टेल यू कि यार 5 मिनट रुक जाओ, उसके बाद पूछ लेना, और मैं आपको ऑन द स्पॉट क्लैरिफाई करने की कोशिश करूंगा. ठीक है, तो दैट इज वॉट यू नीड. किताब कौन सी पढ़नी है आपको? तो अभी आप लोग कोई किताब अलग से मत पढ़िए, ओल्ड एनसीईआरटी आई होप सबके पास होगी, राइट? तो केवल वो पढ़ना शुरू करो. सोर्सेज उसमें अलग से नहीं कवर किए गए हैं, बट यू गेट अ गुड सेंस ऑफ व्हाट टू एक्सपेक्ट इन द क्लास. यू विल एटलीस्ट बी अवेयर ऑफ द वेरियस कॉन्टूर्स ऑफ एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री दैट वी विल बी कवरिंग. अब देखो, प्लान हमने ये किया हुआ है दैट इस 1.5 महीने के पीरियड में जब हम एंशिएंट हिस्ट्री कवर करेंगे, तो एटलीस्ट 2 आपके टेस्ट करवाएंगे. ठीक है, नाउ अपार्ट फ्रॉम दैट हम डेली आंसर राइटिंग की भी प्रैक्टिस करने वाले हैं क्लास में. ठीक, मतलब क्लास में नहीं करेंगे, ऐसा नहीं होगा कि आप क्लास में बैठ करके आंसर लिख रहे होगे. व्हाट आई विल डू इज कि हर टॉपिक के मैं आपको कुछ या तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए बोलूंगा, और आई विल मेक सम क्वेश्चन ऑफ माई ओन एंड वो अटेम्प्ट करने के लिए आपको सजेस्ट करूंगा. ठीक है, तो दैट इज हाउ वी आर गोइंग टू प्रोग्रेस. एंड जब भी आंसर लिखते हो, अल्लाह के दिखाओ जरूर, एंड स्टार्ट राइटिंग आंसर्स फ्रॉम द वेरी बिगनिंग. क्योंकि अगले साल अगर पेपर देना है और प्री के बाद आपने आंसर राइटिंग शुरू करी, तो देन इट इज गोइंग टू बी वेरी वेरी डिफिकल्ट, राइट? अभी से शुरू करोगे तो देन यू हैव अ गुड चांस कि एक तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि आंसर लिखना कैसे है, एंड सेकेंड जब आपको मसल मेमोरी बन जाता है ना कलम घिसने का, तो दैट स्टैंड्स यू इन गुड स्टेड लेटर ऑन. ठीक है, यस. हाँ नहीं, तो देखो ओल्ड एनसीईआरटी में इसलिए बोल रहा हूँ ना, क्योंकि एक तो वो आर एस शर्मा ने लिखी हुई थी, हाँ 2005 वाली जो एनसीईआरटी है. अब वो ना, इट इज ऑल्सो अवेलेबल इन द मार्केट इन द फॉर्म ऑफ अ टेक्स्ट बुक, इंडियाज एंशियंट पास्ट नाम है उसका, शायद आर एस शर्मा का, ऑक्सफर्ड पब्लिकेशंस का. तो मार्केट में रेडली अवेलेबल है, अगर ओल्ड एनसीईआरटी नहीं मिलता है. जो एडिशनल रीडिंग होगा, फर्दर रीडिंग होगा, मैं आपको एक तो क्लास के नोट्स देने वाला हूँ, प्रिंटेड नोट्स देने वाला हूँ, तो दैट शुड कवर मोस्ट ऑफ द बेसिस. कुछ एडिशनल रीडिंग होता है तो आई विल टेल यू कि यहाँ यहाँ से ये पढ़ लेना है. इन मोस्ट केसेस होगा क्या कि मैं आपको वो जो इंपॉर्टेंट पेजेस हैं, रिलेवेंट पेजेस हैं, वो फोटो कॉपी करवा के आपको बटवा दूंगा. सो यू डोंट हैव टू रन फ्रॉम पिलर टू पोस्ट कलेक्टिंग मटीरियल. मटीरियल आपको यहाँ पे मिल जाने वाला है. हमारा पैटर्न क्या होगा क्लास का, कि फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इस तरह से आपको थोड़ी देर समझाऊंगा. आई विल आस्क यू समझ में आया है नहीं आया है. बिफोर गिविंग यू एनी डिक्टेशन, आई विल इन्वाइट यू टू साइट रेलिवेंट एग्जाम्पल्स जो आपके मन में आ रहे हैं. जैसे आज हमारा क्लास हुआ है, कॉन्वर्सेशन होते रहा है, बातचीत होती रही है, उस तरह से क्लास करने की कोशिश करेंगे. एंड देन वंस वी आर ऑल सेटिस्फाइड कि जो बोर्ड पे समझाया है वो समझ में आ गया है, आई विल गिव यू अ फ्यू शॉर्ट पॉइंट्स टू नोट डाउन. ठीक है, कुछ क्वेश्चंस, कुछ टॉपिक्स को हम क्वेश्चन आंसर फॉर्म में भी कवर करने वाले हैं. ठीक है, तो आई एम एंडिंग दिस सेशन राइट नाउ. कोई डाउट्स? नहीं? इफ यू वॉन्ट यू कैन डू दैट ऑल्सो. अब आपने नई कवर कर ली है तो यू डोंट नेसेसरली गो एंड रीड, हैव टू रीड द ओल्ड एनसीईआरटी. आपको सेंस ऑफ हिस्ट्री तो समझ में आ ही जाएगा कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं. दैट इज ऑल दैट आई वॉन्ट यू टू हैव. ओल्ड एनसीईआरटी मैं इसलिए बोल रहा था क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज मोर एग्जॉस्टिव एंड इट इज मोर सूटेड फॉर हिस्ट्री ऑप्शनल. जीएस की अगर क्लास हो रही होती है, मैं आपको सजेस्ट करता कि नई वाली पढ़ो. ऑप्शनल की हो रही है तो इसलिए मैं ओल्ड एनसीईआरटी बोल रहा हूँ.
एंड क्योंकि ऑप्शनल है तो किताबें पढ़ने में आपको शर्म भी नहीं आनी चाहिए, अब तो पढ़ना ही पढ़ना है यहाँ पे, यू डोंट हैव एनी चॉइस ऑल्सो, राइट? अब देखो कलेक्ट करनी है तो कर लो, लेकिन उसको देख करके ना बीपी बढ़ जाता है। सो दैट इज अ बुक विच इज बेस्ट रेड आफ्टर यू हैव कवर्ड एटलीस्ट सम पोर्शन ऑफ द सिलेबस, क्योंकि शुरू शुरू में आप अगर आप वो किताब उठा लोगे ना तो आपको गलत सेंस मिल जाता है कि यार हिस्ट्री तो ऐसी है, क्लास में तो क्या चल रहा है मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। टॉपर्स ने बताया था उपेंद्र सिंह पढ़ो, या तो टीचर बेवकूफ़ बना रहे हैं या टॉपर बेवकूफ़ बना रहा था, क्योंकि उसमें इट हैज़ बिन रिटन फ्रॉम अ रिसर्च पर्सपेक्टिव। तो उस किताब में आप एक चैप्टर एक पैराग्राफ पढ़ोगे, उसके बाद दो पैराग्राफ उसने साइटेशंस लिख रखे हैं, राइट? फिर उसके बाद एक एक साइट के उसने कॉन्टेक्स्ट साइट कर रखे, मतलब एक एक हिस्टोरिकल साइट कॉन्टेक्स्ट साइट कर रखे हैं, तो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टिव हो जाता है। तो उपेंद्र सिंह को भी पढ़ने का एक तरीका है, वो आप पढ़िए ज़रूर बिकॉज इट इज़ अ वेरी गुड बुक, लेकिन जो एक्सपेक्ट करते हैं ना स्टूडेंट्स की बहुत ज़्यादा वैल्यू ऐड होगा वो हो नहीं पाता है उससे। फॉर मोस्ट स्टूडेंट्स मैंने ऐसा नोटिस किया है दैट इट बिकम्स अ मिल स्टोन अराउंड देयर नेक दैट दे हैव टू कैरी। ठीक, कि पढ़ा है तो नहीं पढ़ा है तो प्रॉब्लम है, पढ़ लिया है तो और बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि उपिंदर सिंह ऐसी किताब है जिसमें ये सुपर पावर है कि जो आपने पुराना पढ़ा हुआ है ना वो आपके दिमाग से निकलवा सकता है अगर आपने ठीक से पढ़ा नहीं है उसको। तो बिकॉज उस किताब को पढ़ने के बाद ये क्लियर नहीं हो पाता है यार इसमें से कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है कौन सी नहीं है। तो आई वुड से कि थोड़ा आप यहाँ पे 1 महीने क्लास कर लीजिए, फिर उसके बाद वो किताब आप उठा सकते हो। उपेंद्र सिंह को पढ़ने का एक तरीका भी है, इफ़ यू आर इंटरेस्टेड तो जब किताब लाओगे तो मैं बता भी दूंगा वो कैसे पढ़ना है। ठीक, हाँ, तमिल हिस्ट्री हम हमको कवर करना ही करना, मतलब आप एनसीईआरटी की बात कर रहे हो, तमिल बोर्ड की जो, तो वो प्रीलिम्स के लिए यूजली पढ़ते हैं लोग, इसके लिए आप पढ़ सकते हो, पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है भाई ना, कि पढ़ना तो आपको है ही, बट अभी आपका जेएस की भी क्लासेस चल रही होंगी, ये क्लास भी चलेगी, टेस्ट भी लिखने होंगे, टाइम इज वॉट मैटर्स। अभी तो शुरू हो रहा है तो अभी आपको लग रहा है बहुत सारा टाइम है। हाँ ओके okay. अच्छा, तो साइट्स के लिए ना सबसे अच्छा सोर्स है प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस। तो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस में हिस्टोरिकली ओवर द पास्ट 40 ईयर्स अराउंड 420 से लेकर 450 साइट्स के बीच में पूछी गई हैं, वो बार बार उन्हीं 420 450 साइट्स में से बार क्वेश्चन बन के आता रहता है। इट इज़ वेरी रेयर कि कोई नया साइट उसमें इंक्लूड होता है। तो अगर मैपिंग का डाउट है तो गो एंड टेक अ लुक एट द प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस। इनफैक्ट व्हाट यू कैन डू इज कि जितने भी, मान लो जब से मैपिंग वाला सेक्शन आ रहा है, जितने भी साइट्स दिए गए हैं उसकी आप लिस्ट बना लो, एंड यू कैन अरेंज इट इन वॉट एवर कैटेगरीज दैट यू लाइक। या तो आप अल्फाबेटिकली कर सकते हो या थीमेटिकली भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अल्फाबेटिकली क्या, तो ABCD चलता जा रहा है आपका, थीमेटिकली कर रहे हो तो अ हरप्पन साइट, अ कैल्कोलिथिक साइट, अ मेगालिथिक साइट, इस तरह से आप कैटेगरीज बना सकते हो। तो इन बोथ केसेस 26-27 आपके थीम्स बनने वाले हैं, तो दैट वे ऑल्सो यू कैन डू इट। ठीक है, मटेरियल हम प्रोवाइड करेंगे मैपिंग का, तो वहाँ पे कोशिश ये होती है कि जितने भी सोर्सेज दिए हुए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिए हुए हैं, जैसे कि उपिंदर सिंह से, इग्नू मटेरियल से, वीके जैन हो गया, या फिर कोई मेडिवल हिस्ट्री की किताब है उसमें से हो गया, वहाँ से सबसे कोई भी ऐसी साइट है जो मिस नहीं होनी, जो इंपॉर्टेंट साइट है। वो कई सारी साइडी वाली साइट्स होती हैं वो करनी नहीं होती हैं, वो वाले नहीं डालेंगे उसमें, लेकिन यहाँ पे भी आपको एक बनाएंगे करीब 500 साइट्स का एक कंपाइलेशन विद ऑल दी मैप्स, वो बना के आपको मिलेगा। दैट वी आर गोइंग टू डू इन टू वेज, कुछ ऐसी साइट्स होंगी जो कि हम रनिंग विद द क्लास उनको कवर करेंगे, कुछ ऐसी साइट्स होंगी विच वी वोंट हैव एन ऑपर्चुनिटी टू कवर इन द क्लास, तो क्लास के बाद में अलग से स्पेशल सेशन करवा के उसको कवर करवाएंगे मैपिंग सेक्शन में। ठीक है, और कुछ? पढ़ ली है तो कोई बात नहीं है, नहीं पढ़ी है तो नहीं जरूरत है। तो नहीं पढ़ी है ना, देखो वॉट यू हैव टू डू इज यू हैव टू डू टू थिंग्स, एक तो आपको कवरेज करना है सिलेबस का, सेकेंडली यू हैव टू कीप योर सेल्फ मोटिवेटेड। जो ऐसी किताब है जो आपको शुरू में ही पढ़ने का मन नहीं कर रहा है तो वो शुरू से पढ़ने की कोशिश मत करिए। फर्स्ट गिव योर सेल्फ द टूल्स
टूल्स टू अप्रिशिएट दैट बुक एंड देन यू कैन डेल्व इनटू इट फर्दर. क्योंकि कई बार ऐसा होता है दैट यू अप्रोच अ पर्टिकुलर बुक, जैसे कि कई लोग ऐसा करते हैं कि हिस्ट्री पढ़ने के लिए, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ने के लिए सीधे बंदोपाध्याय उठा लेते हैं और उसके बाद से उनको लगता है यार क्या बकवास लिखा हुआ है, मैं घर जा रहा हूँ, मेरे से यूपीएससी नहीं हो पाएगा, बहुत टफ है, राइट? तो यू डोंट हैव टू डू दैट टू योरसेल्फ. अभी किताबों के लिए यू डोंट नीड टू रेफर टू एनी स्पेसिफिक टेक्स्ट बुक, केवल वही आर एस शर्मा को आप पढ़ सकते हो. हाँ, जो भी एडिशनल रीडिंग होगा दैट आई विल प्रोवाइड टू यू माय सेल्फ. ठीक. हाँ, अगर उतना ही मेंटेन करना हो तो दैट वुड बी सफिशियंट. बट होता क्या है ना कि आप लोग जाओगे अपने रूम पर, वहाँ पे किसी रूममेट से बात करोगे, वो बोलेगा कि अरे तुम्हारे यहाँ पे ये नहीं हो रहा है, तो देन फिर वो होता है कि इनसिक्योरिटी भी आता है कि हमारे यहाँ पे ये नहीं हो रहा है, इसको भी कवर करना है. दैट विल कम लेटर ऑन, बट अभी अगर भरोसा हो रहा है तो केवल पुराना एनसीईआरटी उसको उठाओ. भरोसा नहीं हो रहा है तो फिर तो वर्ल्ड इज़ योर ऑयस्टर, बहुत सारी किताबें हैं, कोई भी उठा के पढ़ सकते हो. अगर कोई और किताब पढ़नी भी है ना तो आई वुड सजेस्ट कि ये उपिंदर सिंह ही पढ़ो, बट शुरू में मत पढ़ो, कम से कम मेरी ये रिक्वेस्ट रहेगी. ठीक. उसके अलावा और कुछ नहीं पढ़ने को. आप इग्नू मटेरियल वगैरह भी पढ़ सकते हो, लोग पढ़ते भी हैं, बट ज़रूरत नहीं है, स्पेशली एंशेंट वाला. एंशेंट वाला बहुत अच्छा लिखा भी नहीं है इग्नू मटेरियल. ठीक है. नहीं, काफ़ी ज़्यादा डीप होगा. जी सर. मॉडर्न परेशान करती है क्यों? अच्छा, मतलब वो तो प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से ना, तो दैट इज नॉट वेरी इंपॉर्टेंट. देखो मॉडर्न में अगर आपका कोई यहाँ पे सवाल भी आएगा, इट इज नॉट गोइंग टू बी अबाउट द कंडीशंस ऑफ विच पर्टिकुलर ट्रीटी. ये सब सवाल आते थे 2000 से पहले. ट्रीटी ऑफ बसीन सेट द स्टेज फॉर द क्रिएशन ऑफ द ब्रिटिश एम्पायर इन इंडिया एलैबोरेट, इस तरह के सवाल पहले आते थे. अब सवाल आएगा दैट व्हाट वर द इम्पॉर्टेंट फैक्टर्स बिहाइंड द एंग्लो फ्रेंच राइवलरी विच प्लेड आउट इन द सदर्न पार्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट इन द 18th century. वो फैक्टर्स आपको अलग अलग डायमेंशन से एक्सप्लोर करने पड़ेंगे, चाहे वो इकोनॉमिक हों, चाहे पोलिटिकल हों, चाहे वो इंडियन पॉलिटिक्स से इन्फॉर्म्ड हो, चाहे यूरोपियन पॉलिटिक्स से या फिर ग्लोबल पॉलिटिक्स से इन्फॉर्म्ड हो. सो दैट इज़ व्हाट यू विल हैव टू डू. उसमें मिलिट्री का क्या रोल रहा है, इंडियन रूलिंग क्लास का क्या रोल रहा है, ब्रिटिश एंड फ्रेंच ऑफिसर्स का क्या रोल रहा है, दैट इज़ व्हाट यू आर गोइंग टू बी रिक्वायर्ड टू डू. देन इंटरडिसिप्लिनरी क्वेश्चंस भी आ सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल सेम टॉपिक से ही कि Neither Alexander nor Napoleon could have created an empire in India with Pondicherry. ये question आ भी चुका है क्योंकि I think 2006-07 में आया था optional के paper में, right? तो again context आपको समझना पड़ेगा and then you'll have to construct the answer. Once again वो जो treaties के नाम हैं, dates हैं, ये सब कुछ बहुत ज़्यादा important नहीं रह जाता after a particular point of time. Secondly, जब आप बार बार revise करोगे ना, तो ऑल ऑफ दिस इज गोइंग टू बिकम ऑलमोस्ट लाइक मसल मेमोरी फॉर यू, राइट? तो इतना बड़ा कोई उसमें इशू नहीं होगा. एंड वन थिंग दैट आई फाउंड यूजफुल फॉर माई सेल्फ वॉज कि जो भी क्लास नोट्स मिले हुए हैं या प्रिंटेड नोट्स मिले हुए हैं, मैं उसको एक सिनॉप्सिस बना लेता था इन माई ओन हैंड राइटिंग. एक A4 साइज शीट लिया, पूरा का पूरा टॉपिक है, जैसे कि एंग्लो फ्रेंच वॉर्स की हम डिस्कस कर रहे हैं, तो पूरा का पूरा टॉपिक ऑन वन साइड ऑफ द A4 शीट मैंने उसको समराइज कर दिया. And that is what I would revise again and again. बोल बोल के कुछ लोग रिवाइज करते हैं तो ज़्यादा याद रहता है, कोई लोग बार बार लिख के रिवाइज करते हैं तो ज़्यादा याद रहता है. तो वॉट एवर सूट्स यू कैन डिस्कवर कि आपको किस तरह से इस तरह का रट्टू वाला मटेरियल याद होता है, राइट? रटना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है. हाँ, कुछ कुछ चीज़ें याद होनी चाहिए, स्पेशली इन अ सब्जेक्ट लाइक हिस्ट्री फॉर प्रीलिम्स. प्रीलिम्स में थोड़ा रट्टाफिकेशन ज़रूरी होता है, उसमें भी बहुत ज़्यादा नहीं होता है. एंड कई सारी चीज़ें ना बाई एसोसिएशन भी आप याद कर सकते हो. अब ऐसे तो मुझे कोई स्पेसिफिक एग्जाम्पल नहीं याद आ रहा है. फ्यूडलिज्म वाला क्या? यूरोप से एसोसिएट कर, नहीं तो उसमें तो जैसे एसोसिएट करके सिमिलैरिटीज और डिफरेंसेस देख सकते हैं. तो फॉर एग्जाम्पल जो दिस आर एस शर्मा ने बोला कि
feudalism from above and feudalism from sorry D.D. Kosambi ne bola feudalism from above and feudalism from below. R. S. Sharma ne bola nahi, only feudalism from above through the system of land grants. Then it was Harbans Mukhiya who compared Indian feudalism and European feudalism, aur bola ki Indian feudalism was entirely different from European feudalism. Kya bataya tha ki dekho, India mein ek to kabhi bhi slave society nahi tha, it was a free peasant society unlike the European society. Secondly, India mein climatic conditions and the natural fertility of the soil was large enough ki that kind of control over surplus labor was never required. So for example, प्रोडक्टिविटी ऑफ ग्रेन रेशियो क्या था इंडिया में, 1:16, यानी कि एक ग्रेन आप सो कर रहे हो तो 16 ग्रेन उसके बदले में मिल रहे हैं. यूरोप में क्या था, एक ग्रेन सो कर रहे हो यू विल गेट एट मैक्सिमम 4 ग्रेन्स इन रिटर्न, राइट. फिर उसने कंपेयर किया द प्रेजेंस ऑफ एनिमल लेबर, यूटिलिटी ऑफ एनिमल लेबर. इंडिया में बोला कि हम्ड बुल मिलता था तो एग्रीकल्चर के लिए उसको यूज कर सकते थे. यूरोप में बोला कि हम्ड बुल नहीं था, हम्पलेस बुल था, दैट इज वाई मैनुअल लेबर वॉज रिक्वायर्ड फॉर टिलिंग ऑफ द सॉइल. फिर उसके बाद ये बताया कि सिंस इन यूरोप द क्लाइमेट वॉज कोल्डर, देयरफॉर ग्राउंड को टिल करने में भी ज़्यादा एनर्जी लगता था, राइट. तो दैट इज द काइंड ऑफ एनालिसिस दैट वॉज डन बाई हिम. तो यहाँ पे तो मुझे नहीं लगता कि ऐसे इस तरह का कोई एसोसिएशन बनता है. ऑल ऑफ दीज आर डिफरेंट फीचर्स ऑफ डिफरेंट सिस्टम, एग्रीकल्चरल सिस्टम, जो कि आपको फीचर्स पता होना चाहिए एंड यू विल बी एबल टू मेक द कंपेरिजन ऑन योर ओन. ठीक है, बाई एसोसिएशन मतलब मुझे कोई एग्जैक्टली अभी तो एग्जाम्पल नहीं याद आ रहा है, बट हाँ अर्लियर वेदिक लेटर वेदिक में आप ये बात कर सकते हो. यस, तो जैसे मान लो अर्ली वेदिक एज का सोसाइटी जो था, विजुअली आप सोचने की कोशिश करो किस तरह का था. स्टेट सोसाइटी था या ट्राइबल सोसाइटी था? ट्राइबल सोसाइटी. ट्राइबल सोसाइटीज टेंड टू बी इगैलिटेरियन और स्ट्रैटिफाइड, हाईली स्ट्रैटिफाइड. इगैलिटेरियन, देर आर नो शार्प पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल और जेंडर बेस्ड डिफरेंसेस. व्हाट वाज द मेनस्टे ऑफ द इकोनॉमी, मेन ऑक्यूपेशन? पास्टोरलिज्म. एग्रीकल्चर एग्जिस्ट करता था बट इट वॉज अ पार्ट टाइम एक्टिविटी, ऑगमेंट करने के लिए था एंड हेंस लैंड का इकोनॉमिक वैल्यू बहुत ज्यादा नहीं था. व्हाट वॉज द बिगेस्ट सोर्स ऑफ वेल्थ? एनिमल वेल्थ, कैटल. ठीक है, द कैटल ऑफ अ पर्टिकुलर ट्राइब वॉज हेल्ड जॉइंटली. लैंड का टेंडेंसी क्या होता है, दैट इट इज हेल्ड इन प्राइवेट हैंड्स. यहां पे प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट तो था बट इट वॉज नॉट वेरी वेल डेवलप्ड, इट डिड नॉट डोमिनेट द सोसाइटी, राइट, एंड हेंस द सोसाइटी वॉज इगालिटेरियन इन नेचर. अब आप कंपेयर करो लेटर वेदिक एज, क्या हुआ, मेजर इकोनॉमिक चेंज. From pastoralism, the people graduated to agriculture, as the result of which land became more and more important. The concept of private property also became more developed. The main source of income for the state became land revenue. And therefore the idea of territory emerged. पहले जो ट्राइबल वॉर्स होते थे they were mainly for control of cattle, किसी से लड़ाई करके उसके जानवर छीन लेना. अब किसके लिए होगा, territorial war, right? Now since agriculture and private property have become increasingly important, किसी के पास ज़्यादा ज़मीन है, किसी के पास कम ज़मीन है, किसी के पास ज़मीन है ही नहीं, therefore society becomes more or less stratified, more stratified. Economic stratification takes place.
Further, because now the mainstay of the economy is agriculture and an agricultural surplus has come into existence, therefore people start engaging in some other occupations such as crafts production, trade, commerce, etc. फिर इसके बाद क्या होगा? Proliferation of occupations के साथ जो economic classes हैं उनका overlap होगा and that is going to result in the creation of not varnas but jatis. ठीक है, that is castes. अच्छा, इसके बाद और क्या change होगा? What is, इसके पहले religion किस तरह का होता था? Religion based on naturalism, sacrifice, etc. Right? Priestly domination usually limited होता था. Religion was a private affair, not very complex. अब क्या होगा? The Vedic economy is going to become a gift economy. ज्यादातर gifts कौन receive करेगा? The priestly class. कौन सबसे बड़ा gift giver बनेगा? The state. Why? Because the priestly class is playing a very important role in legitimizing the role of the rulers. Earlier, the rulers were simple tribal rulers of the tribal society. Now they are territorial monarchs, hereditary monarchs, and they need to regularly reinforce their legitimacy. Kaise? By those who control ideology. And who were these people? The priestly class, jinko gifts dene the. अब गिफ्ट देने के लिए भी कोई ना कोई जस्टिफिकेशन होना चाहिए. क्या जस्टिफिकेशन होगा? दैट दीज पीपल पोजेस सम मैजिकल एबिलिटीज, दे आर द मीडिएटर्स बिटवीन गॉड एंड मैन. कुछ ऐसे रिचुअल्स करवाएंगे जिससे राजा को बहुत बड़ा वरदान मिलेगा, मैजिकल पावर्स मिल जाएंगी, पावर बढ़ेगा, टेरिटरी बढ़ेगा, एटसेट्रा एटसेट्रा. राइट, एंड अभी हमने डिस्कस किया था दैट सिंस द पॉलिटिकल एलीट आर द ट्रेंड सेटर्स इन द सोसाइटी, तो यही वाला जो ट्रेंड है कौन फॉलो करेगा? कॉमन पीपल. तो कोई भी नए फील्ड को टेल करना होगा, कोई नया बच्चा पैदा हुआ है, सबसे पहले घर में कौन आएंगे? पंडित जी आएंगे, प्रीस्ट आएगा. राइट, एंड दे विल परफॉर्म अ रिचुअल. तो इस तरह से बाय एसोसिएशन, इफ यू नो वन एस्पेक्ट ऑफ अ पर्टिकुलर पीरियड, आप बाकी सारों को एक्सट्रापलेट कर सकते हो. बाय एसोसिएशन इस तरह से याद कर सकते हो चीजों को. इट बिकम्स मच ईजियर क्योंकि यू आर learning it as a system as a whole. आप इसको एक information को इन compartments नहीं याद करने की कोशिश कर रहे हो. ठीक है, right. All right. Handouts advance में नहीं मिलेंगे. Handouts आपको depend करता है कि class में कुछ classes ऐसी होंगी जहाँ पे handouts की ज़रूरत होगी, कुछ classes ऐसी होंगी जहाँ पे handouts की ज़रूरत नहीं होगी. जहां पे हैंडआउट्स की जरूरत होगी वहां पे मैं एक दिन पहले ही हैंडआउट्स भेज दूंगा. ठीक है, राइट. एनीथिंग एल्स? नहीं, क्लास 7 डेज नहीं रहेगा. क्लास विल बी 5 डेज अ वीक, मंडे टू फ्राइडे होगा. संडे को हम क्लास इसलिए नहीं रख सकते हैं क्योंकि उस दिन टेस्ट सीरीज भी चल रहा है, वो करना होता है, एंड एक दिन मुझे चाहिए टेस्ट सीरीज के डिस्कशन करने के लिए. दैट विल बी सैटरडे, दैट इज वाई 5 डेज अ वीक क्लास चलेगा. ठीक है, एनी प्रॉब्लम्स विद दैट? नहीं, चले एंड दिस सेशन. चलिए, थैंक यू गाइस, सी यू टुमारो.